आ रही सबको, ठीक है, और हिंदी सबको समझ में आती है मोस्टली, एक को छोड़े अगर, आई मीन एज आई सेड राइट, आई एम ओके विद बोथ इन इंग्लिश, बट वी हैव टू सी मेजॉरिटी लोगों को क्योंकि हिंदी ज्यादा अच्छी समझ आती है, इसलिए हम हिंदी पे कोशिश करेंगे। ऑल्दो ये पीपीटी जो है ये प्रेजेंटेशन इंग्लिश में है, बट ओके, द होल आइडिया इज कि हम समझ गए कि ये सब क्या हो रहा है, राइट? सो आई डोंट नो, लेट मी स्टार्ट विद एन इंट्रोडक्शन। यू वांट दिस, यू कैन टेक दिस। So let me start with a brief introduction about Neeraj Awasthi ji. So early 6 years patent filed on his name, principal engineering manager at Microsoft Research and Development by profession, spiritual teacher by profession. Neeraj Awasthi ji has over 19 years of experience in IT industry and has worked in various capacities in Pine Labs, Semantic, Veritas, and now currently in Microsoft. He holds a bachelor's degree in computers from NIT Allahabad and MBA from Sunstone Business School, Delhi. He has a rich experience working abroad, giving trainings in various federations of the United States, Switzerland, Netherlands, Australia, and China. He has also been a speaker in OpenStack. He has also been a speaker in OpenStack and other conferences. His inclination towards spirituality got him in touch with Bhagavad Gita, and since then he has been practicing spiritual life by studying scriptures like Srimad Bhagavatam, Bhagavad Gita, and many others. He has conducted various seminars like Discover Yourself, Bhagavad Gita Basic Sessions and Advanced Sessions, Power of Habits, Art of Parenting, Art of Teaching, and Stress Management. He is also a spiritual counselor in ISKCON Camp Pune. Now, not only corporate world of Semantic Veritas and of course Microsoft, he has also made the lives of other youths easier by inspiring them to start spirituality, healthy life by conducting seminars in various schools and colleges as well. Thank you. Over to Neeraj. Thank you. Yeah, this is not very important, but this was just to tell, like, you know, otherwise you must be wondering who this person is, like sitting in front of you trying to say something and why should I listen to him? Yeah, matlab kyun sunna hai ise, matlab, you know, so that was the only reason. There's nothing serious about it, so then don't take it very seriously. So anyways, so as I was saying, jo main keh raha tha ki matlab 14th ko Gita Jayanti day hai, right? Aur wo wahi din hai jis din Bhagavad Gita boli gayi thi. Okay, aaj se 5149 ईयर्स पहले भगवान श्री कृष्ण ने भगवद गीता बोली थी. सो भगवद गीता के बारे में हम सब ने कुछ कुछ सुना हुआ है. किसी को लगता है कि कर्म है, कर्म करते रहना चाहिए, किसी को कुछ और लगता है, किसी को लगता है कि कुछ तो मरने के बाद दी जाती है, ऐसी कुछ किताब है, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना चाहिए. बट वी नीड टू अंडरस्टैंड कि देयर इज समथिंग वेरी इंपॉर्टेंट, मतलब काफी इंपॉर्टेंट सी कुछ चीजें हैं वहां पर, मतलब लाइफ कैसे जी जाती है उसके बारे में भगवद गीता हमें बताती है. तो हम कुछ प्रैक्टिकल बातें समझने की कोशिश करेंगे भगवद गीता से, और इस लैंग्वेज में, जिस लैंग्वेज में हम इजीली समझ पाते हैं, राइट? मतलब इतना कॉमन लैंग्वेज, राइट? कि मतलब लोगों ने सुना है कि इन सारी चीजों हम एनालाइज करके समझे कि उन सबके होते हुए स्पिरिचुअलिटी कितनी रिलेवेंट है, कैसे हमारा रिलीजन इंपॉर्टेंट है और सच है. ओके, भगवान सच में है क्या? मतलब यू नो, हर कोई बोलता है मैं भगवान को मानता हूँ, बट अगर पूछो कि है क्या सच में, कभी आपने देखा है, बिना देखे कैसे माने, राइट? सो इन सारी क्वेश्चन के आंसर हम फाइंड करने की कोशिश करेंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट हम अपने बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे कि हम है क्या. लाइक देयर इज अ बिग क्वेश्चन, राइट? हु आर यू? अगर मैं पूछूं तो बड़ा मुश्किल होगा आंसर करना, राइट? सो वी विल ट्राई टू आंसर ऑल ऑफ दैट, एंड दैट इज द सीरीज ऑफ सेशन. कुछ 7-8 सेशंस में हम ये सारे क्वेश्चंस के आंसर फाइंड करने की कोशिश करेंगे. एज आई सेड, इसका नाम डिस्कवर योर सेल्फ है, राइट? और उसका जो फर्स्ट सेशन है उसका नाम है डिस्कवर इनर सेल्फ. सो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है जिसमें हम पहले ये समझने की कोशिश करेंगे कि हम कौन है, हु आर वी एक्चुअली. बिकॉज बड़ी बड़ी बातें होती हैं, कुछ स्वर्ग के बारे में कोई बताता है, कोई वैकुंठ के बारे में बताता है, कोई भगवान के बारे में बताता है, बट ये सब दूर की बात है. पहले हमें ये समझना होगा कि हम कौन है, राइट? अगर हमें ये भी नहीं पता कि हम कौन है, तो फिर हम इतनी बड़ी बातों पे बातें करना बहुत मुश्किल है, समझ पाना बहुत ही मुश्किल है. आई होप माई हिंदी इज ओके, राइट? मेरी हिंदी समझ में आ रही है, राइट?
इट्स जस्ट बिकॉज काफी लोगों को हिंदी में चाहिए था इसलिए हम हिंदी में बोल रहे हैं बट नॉनदलेस सो ओके सो वी गो अहेड लेट्स सी हाउ इट गोस moment I'll just ओके सो हम किस बारे में बात करने वाले हैं सो भगवद गीता का जो बहुत ही बेसिक 101 जो होता है ना बिल्कुल शुरुआती में भगवान कुछ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में बात करते हैं और हम उस कॉन्सेप्ट को आज समझने की कोशिश करेंगे इट्स अ वेरी वेरी इंटरेस्टिंग एंड वेरी एक्साइटिंग कॉन्सेप्ट टू अंडरस्टैंड सो जैसे कि एक ड्राइवर होता है ना एक कार के अंदर ड्राइवर बैठ के कार तो चलाता है राइट और उसके कारण कार चलती है राइट ऐसे बाहर से अगर आप देखोगे रोड पे चलते हुए तो ऐसा लगेगा एक बड़ी सी कार जा रही है एक छोटी कार जा रही है एक ट्रक जा रहा है यू नो और उनकी एक अपनी पर्सनालिटी सी होती है ट्रक वाला सबको दबा के चल रहा है छोटी कार दब दब के चल रही है ऐसा लगता है कि वो भी एक अपने आप में पर्सन है राइट बट एक समझने वाला आदमी जानता है कि ये कार दे डोंट एग्जिस्ट राइट कार की कोई इतनी पर्सनालिटी नहीं है उसके अंदर जो ड्राइवर बैठा हुआ है ना ही इज द पर्सन जो ड्राइव कर रहा है उसी तरह से मैटर जो है जो ये मैटर है राइट ये लैपटॉप ये माइक थिंग्स लाइक दैट ये सब भी डेड है अपने आप में राइट बट देयर इज अ पर्सन हुज playing with it, right? जो चला रहा है उसको. Similarly, there's a body, okay, which is supposed to be dead. Any matter, जो भी matter, कुछ भी होता है ना हमारे आसपास, वो सब dead है और उसको चलाने वाली जो चीज है वो कुछ और है right? So ये concept है जो भगवत गीता का बहुत ही basic concept है और हम इसे समझने की कोशिश करेंगे कि ये है क्या और ये सच में है क्या real है क्योंकि ऐसे सबने कि आत्मा के बारे में जानते हो दो तरह के आंसर मिलेंगे एक तो या तो वो बोलेगा हाँ हाँ मुझे पता है दूसरा आत्मा सुनते ही डर जाएगा उसे लगेगा कि एक जंगल में एक बाल खुले हुए एक वाइट कलर के कपड़े में एक मोमबत्ती लेके कोई आ रही है राइट और आत्मा उसको हम समझते हैं तो इन दोनों में से कोई भी लोग सही नहीं हो सकते हैं हो सकता है बिकॉज आत्मा कोई अलग चीज नहीं है और ना कोई डरावनी चीज है एंड वी ट्राई टू अंडरस्टैंड कि आत्मा रियली है क्या ओके और उसका हमसे क्या रिलेशन है राइट लोग बोलते हैं काफी बातें होती हैं सो वी विल टॉक अबाउट ऑल ऑफ दैट एनीवे सो लेट्स गो अहेड एंड एज आई सेड दिस इज अ बेसिक फंडामेंटल ऑफ स्पिरिचुअलिटी अगर किसी को भगवत गीता थोड़ी भी किसी ने पढ़ी है भगवत गीता थोड़ी भी ओके ग्रेट सो आपने फर्स्ट चैप्टर तो पढ़ा ही होगा फर्स्ट चैप्टर में जो सबसे पहली चीज हमें देखने को मिलती है वो ये कि अर्जुन बहुत ही डिप्रेस्ड सा था राइट कुछ ऐसी सी हालत थी लेट मी गो देयर या दिस वाज द सिचुएशन जो अर्जुन की सिचुएशन थी राइट अर्जुन बोलते हैं कि मतलब यू नो उसके बेसिकली उनकी सारी बॉडी ट्रेम्बल कर रही थी उनके बाल जो थे वो खड़े हो रखे थे शरीर में रोमांच हो रहा था और उनके हाथ से गांडीव गिर रहा था यू नो सो एसेंशियली व्हाट वाज हैपनिंग वाज लैक ऑफ कॉन्फिडेंस राइट एंजाइटी डिमोरलाइज स्ट्रेस डिप्रेशन जो कि हम काफी नॉर्मली सुनते हैं ये सारी चीजें बहुत अनोखी नहीं है डिप्रेशन स्ट्रेस और एंजाइटी ये सब हमने रोज सुना हुआ है राइट कुछ ऐसी सी सिचुएशन अर्जुन की हो रखी थी एंड देन हुआ क्या कि अर्जुन ने कुछ एक नॉलेज सुना राइट अगर आप लोगों को पता हो तो सेकेंड चैप्टर में कुछ एक नॉलेज के बारे में जाना एंड आफ्टर दैट अर्जुन बिकेम विक्टोरियस सेकेंड चैप्टर के उस नॉलेज के बाद अर्जुन गॉट बिकेम वेरी कॉन्फिडेंट ओके तो वो नॉलेज क्या था वॉट वॉज दैट नॉलेज और उसका इतना इंपॉर्टेंस क्या है कि उस नॉलेज को जानने बस से अर्जुन का पूरा सोच बदल गई right he became very effective and he became victorious in that battle right so aisa kya hua to is bare mein hum samajhne ki koshish karenge I okay with new people who joined hindi sabko samajh mein aa rahi hai okay perfect yeah agar english kisi ko bahut hi bilkul bhi nahi samajh mein aata hai to let me know aur main english mein translate kar dunga unke liye somewhat okay so far with me does it make sense we are going in the right pace okay All right. So, पहली बात यह है कि this session is going to be very, very interactive. What it means कि आपको कुछ भी सवाल हो कभी कुछ सुना हो ऐसा वैसा जो भी जैसा feel free to ask. Okay. Because अगर हम अपने basic doubt को clear नहीं करेंगे ना तो हम ये सारी बातें अंदर नहीं जाएंगी राइट उसको अंदर लेके जाने के लिए पहले अंदर का सब बाहर निकालना पड़ेगा राइट एंड आई प्रोमिस कि जो भी मैं कहूंगा वो मतलब यू नो सिर्फ और सिर्फ स्क्रिप्चर्स से ही बोलूंगा
ओके नथिंग विल बी आउट ऑफ दैट, मतलब कुछ मनगणंत नहीं होगा, आई कैन टेल यू द वर्सेस एंड थिंग्स लाइक दैट इफ रिक्वायर्ड, राइट? सो एवरीथिंग विल बी एज पर स्क्रिप्चर्स, ठीक है? सारी चीजें हम शास्त्रों से ही बातें करेंगे यहाँ पे, बट मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है, ताकि हम लोग समझ सकें, राइट? आई मीन सो ओके सो दिस इज व्हाट हैपेंड, राइट? समथिंग गॉट ट्रांसफॉर्म्ड, अर्जुन में कुछ तो हो गया था, और वो क्या हुआ था हम उस बारे में बात करेंगे, क्यों हुआ था, ऐसी बातें करेंगे, राइट? क्योंकि उसने नॉलेज ऑफ सोल सुना था, राइट? आप लोगों को पता होगा जिसने भगवद गीता सुनी है, सेकेंड चैप्टर में सोल के बारे में, आत्मा के बारे में, जीव के बारे में बातें होती हैं, राइट? तो वो क्या बातें होती हैं और क्या वो जीव सच में है और रहता है, कहाँ रहता है, कैसा दिखता है, ये सारी चीजें समझने की जरूरत है, तो वो सब हम समझने की आज कोशिश करेंगे, राइट? सो दिस इज द टॉपिक्स, ये सारे काफी सारे टॉपिक्स हैं, राइट? और पता नहीं किसी ने ये वर्ड सुने हैं, जड़ और चेतन दो चीजें होती हैं, किसी ने सुने जड़ क्या होता है और चेतन एक चीज होती है? तो जैसे कि एंट, जो मैं पहले बता रहा था कि एंट जो है वो अलाइव है, जिंदा है, एक एक चींटी, राइट? बट एक रॉक जो होता है वो डेड है, करेक्ट? सो ये हमेशा साइंटिस्ट को काफी फैसिनेट सालों से, सदियों से करता आया है, क्योंकि इतना आसान नहीं है इसको समझना कि क्यों अलाइव है, मतलब यू नो ये कंप्यूटर भी सो कॉल्ड अलाइव ही लगता है, सारी चीजें सही सही बताता है कंप्यूटर, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, राइट? अगर आप उसको फीड कर दोगे कि गुड मॉर्निंग, तो वो गुड मॉर्निंग बोलेगा, तो मेरे और कंप्यूटर में क्या डिफरेंस रह गया, राइट? बट हम लोग इंटुइटिवली समझते हैं कि हाँ एक कंप्यूटर जो है वो अलाइव नहीं है, बट मैं जीवित हूँ, राइट? तो क्या डिफरेंस है इसका, साइंटिस्ट कैसे इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एक कंप्यूटर डेड है और एक इंसान जिंदा है, राइट? क्योंकि बहुत सारी चीजें होती हैं, जैसे कि मतलब अगर मैं साइंटिस्ट की नजर से देखूँ ना, तो अगर मैंने अपने हाथ पे एक नेल लिया, राइट, और नेल को ले जाके यहाँ पे मैं ठोक रहा था, है ना, और मेरे हाथ में गलती से हथौड़ी लग गई, तो होगा क्या, मतलब यू नो आवाज आएगी बहुत जोरदार, राइट? ये तो पहला रिएक्शन होगा कि मतलब मेरी जोर से आवाज आएगी मुंह से, राइट? और दूसरा रिएक्शन ये होगा एज पर साइंटिस्ट कि मतलब अंदर कुछ तो केमिकल रिएक्शन होंगे, ब्रेन के वेव में कुछ ऊपर नीचे हो जाएगा, वगैरह वगैरह सब कुछ हो जाएगा, राइट? पर ये ब्रेन का वेव ऊपर नीचे होना तो सही है, ठीक है, समझ में आ गया, लेकिन ये नहीं समझ में आता कि ये जो चिल्लाया ये कौन चिल्लाया, राइट? मतलब दिस इज अ बिग क्वेश्चन टू आस्क, मतलब इसका आंसर इतना क्लियर नहीं है साइंटिस्ट के पास कि आखिर ये केमिकल रिएक्शन चिल्लाते हैं, अगर ऐसा होता तो आप सारे केमिकल्स को डाल दो एक बर्तन में, राइट, और उनको चिल्लाना चाहिए, राइट, उनके ऊपर नेल डाल दो, राइट, तो कौन चिल्लाता है, हु इज दैट पर्सन हु इज शाउटिंग, राइट? दिस क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड, मतलब यू नो समबडी शुड आस्क दिस क्वेश्चन, एनीवे सो हम ये सारी चीजों पर बात करेंगे, वी विल सी टाइम के हिसाब से हम कितना कवर कर पाते हैं, अदरवाइज रिमेनिंग सेक्शन हम नेक्स्ट टाइम कवर करेंगे, राइट? ओके सो द फर्स्ट टॉपिक इज एज आई सेड कि हम कौन हैं, मतलब हम मैटर हैं या स्पिरिट है, क्योंकि ये दो चीजें होती हैं, एक जड़ और एक चेतन, राइट? तो चेतन मींस कुछ लिविंग चीजें होती हैं, और जड़ मतलब मैटर, पदार्थ जिसको बोलते हैं हिंदी में, राइट? जैसे कि अर्थ, एयर, फायर, वाटर, ईथर, राइट? ये सारे मैटर हैं, राइट? अब वाटर पड़ा हुआ है, वाटर को कुछ भी कर दो, उसके ऊपर एक पत्थर भी मार दो तो वो चिल्लाएगा नहीं, पर हम क्यों चिल्लाते हैं, देयर इज समथिंग डिफरेंट, राइट? कुछ तो अलग है हम में, सो दैट इज द थिंग वी विल टॉक अबाउट. एनीवेज द क्वेश्चन इज दिस, ओके, हु आर यू? सो एनीवेज सो मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ. एक बार आपने किसी ने मुंबई ट्रेन में ट्रेवल किया है क्या, किसी ने? ओके तो जिन्होंने किया है या नहीं भी किया है, मे बी यू हैव हर्ड, राइट, कि मुंबई की जो लोकल ट्रेन होती है ना, खचाखच भरी होती है. अगर आपको अंदर घुसना है ना, तो आप बस गेट के पास खड़े हो जाओ और आप अंदर चले जाते हो. बाहर आने के लिए भी आप गेट के पास खड़े होकर बाहर आ सकते हो. इट इज लाइक दैट, राइट? सो जनरली लोग क्या करते हैं ना, जैसे खिड़की से देखा एक खाली है चेयर, राइट, तो उसमें अपना एक रुमाल फेंक देते हैं, राइट, और इट जस्ट लाइक अ प्रूफ कि ये मेरा रुमाल है तो ये जगह मेरी हो गई. तो एक किसी ने जाके अपना रुमाल रख दिया और फिर वो अंदर गया. जैसे ही वो अंदर गया तो उसने देखा कि वहां पर कोई और बैठा हुआ है. उसने बोला, नहीं नहीं वहां पर मेरा रुमाल था, मेरा रुमाल कहाँ गया, ये तो मेरा रुमाल था. दूसरे आदमी ने बोला, पता नहीं कहाँ गया रुमाल, मतलब यू नो आई डोंट नो. सो ही सेड कि ठीक है, उसने खोजा, इधर उधर खोजा, देखा नीचे पड़ा हुआ है कहीं तो रुमाल. तो इसने बोला, अरे मेरा रुमाल तुमने फेंक दिया, ऐसे कैसे कर सकते हो. और इसको गुस्सा आ गया, इसने कॉलर पकड़ लिया उसका, और कॉलर कट पकड़ के बोला कि मतलब यू नो तुम अपने आप को समझते क्या हो, राइट? हु डू यू थिंक यू आर, मतलब यू नो हु आर यू, राइट? सुनो, कौन हो तुम, ऐसे कैसे कर सकते हो, राइट? दैट वॉज द क्वेश्चन ही आस्क्ड, एंड दैट इज द बिग क्वेश्चन टू बी आस्क्ड ऑल्सो, बाय द वे, राइट, जो आपके स्क्रीन पे है, राइट, कि हु आर यू. आई मीन इफ आई आस्क यू, एनी ऑफ यू, कि मतलब कौन हो आप, मतलब, तो क्या आंसर होगा, व्हाट डू यू थिंक, एनी थॉट्स, व्हाट विल बी द आंसर, हु आर यू?
हमने इंट्रोडक्शन नहीं किया फिर भी कर सकते हैं, लेकिन आप बताओ कि मतलब हु आर यू। शायद आपका नाम बताइए। हां सुषमा, वी विल टेल अबाउट व्हाट वी आर प्राउड ऑफ, लाइक आई वांट टू से दैट आई एम अ स्टूडेंट फ्रॉम आईआईटी। अच्छा आप अपना नाम भी नहीं बताएंगे पहले? दैट्स फाइन। ओके हां राइट, सो वी विल जनरली पोर्ट्रे या बट आई विल टेल यू व्हाट, लाइक यू नो नाम से भी शुरू करेंगे ना, तो नाम आई डोंट नो इफ यू नो कि मतलब यू नो फिफ्थ डे या सेवंथ डे पे नाम दिया जाता है किसी का, राइट? उसके पहले नाम नहीं होता, राइट? सो देन फाइव डेज के पहले आप कौन थे, राइट? हु वेर यू देन? और तब आप आईएसबी या किसी आईआईटी या किसी आईएम के स्टूडेंट भी नहीं थे, राइट? तो क्या था मतलब कौन थे आप फाइव डेज के जब आप थे, तो हु वेर यू देन? ह्यूमन। ओके ओके, सो ह्यूमन बीइंग इज ओके, बट जस्ट थिंक अबाउट इट, राइट? मतलब काफी लोग के ये भी होते हैं, मतलब बहुत सारे और भी थॉट्स होते हैं, ह्यूमन बीइंग इज फाइन, लोग बोलेंगे बॉय हूँ गर्ल हूँ या ह्यूमन बीइंग इज ऑल्सो देयर, राइट? बट इंटरेस्टिंगली आज की डेट में लोग पता नहीं क्या क्या चेंज कर लेते हैं, मतलब यू नो बॉय से गर्ल भी बन जाते हैं, गर्ल से बॉय भी बन जाते हैं, राइट? पता नहीं ह्यूमन बीइंग से कुछ और भी बनने लगेंगे फ्यूचर में। सो द पॉइंट इज की विल इट चेंज यू, मतलब यू नो जैसे अगर आप बॉय से गर्ल बन जाते हो, बच्चे से बड़े हो जाते हो, हिंदू से मुस्लिम बन जाते हो, राइट? और कुछ लोगों का ये होता है कि नहीं नहीं मैं इस नॉर्थ इंडियन हूँ या मैं लखनऊ का हूँ, मैं चेन्नई का हूँ, राइट? तो बट इवन दैट सिटी पीपल चेंज, राइट? सिटीज भी चेंज हो जाती है। सो देन हु आर यू, राइट? बिकॉज यू आर नॉट दैट बॉय और अ गर्ल, राइट? देन हु आर यू, मतलब रियल। सॉरी व्हाट डज दैट मीन? या सो the upper point is ki yes, I mean like you know we are not this body, but hum log jo body se apne aap ko relate karte hai na ki hum is shehar ke hain, is society ke hain, kuch log Nalagandla se is road se apne aap ko relate karte hain, some people are like you know that is their life, right? Matlab you know so but all that changes, right? Over time ye sab kuch badal jata hai, to fir aap kaun hoga? Nalagandla ka naam 10th Browning Street ho jayega to bhi wo hogi to yahi jagah, right? It is not going to change for us. So हाँ, लेकिन हम लोग अपने आप को उसी से रिलेट करते हैं, राइट? सो जैसे कभी कभी ऐसा होता है ना कि बच्चे जैसे कोई मिलता है, कोई घर पे आता है बड़ा, राइट? देखता है कुछ सालों के बाद, तो उसका पहला क्वेश्चन क्या होता है, आप कितने बदल गए हो, राइट? मतलब मोटे हो गए हो, पतले हो गए हो, कुछ हो गया है, राइट? बड़े हो गए हो, लंबे हो गए हो, कितने बदल गए हो? सो मतलब इसका मतलब ये कि ये सब बॉडी जो है ना ये बदल जाती है, राइट? कीप चेंजिंग, राइट? इसमें कुछ भी स्टेबल नहीं है, बट फिर भी वो आपको पहचान जाते हैं। जैसे हम खुद अपनी बचपन की जब फोटो देखते हैं ना, तो हमें पता होता है कि बिल्कुल चेंज हो चुका है सब कुछ देखने में, लेकिन फिर भी हम पहचान जाते हैं कि ये मैं हूँ, राइट? तो ये कौन है जो पहचानता है कि मैं हूँ, राइट? मतलब यू नो हु इज दैट पर्सन जो आइडेंटिफाई करता है, बिकॉज ये तो बच्चा जो था एक साल का दो साल का, वो तो पूरा चेंज हो चुका है, अब तो वो रहा नहीं वैसे का वैसा, राइट? फिर भी हम अपने आप को बिल्कुल उससे ही रिलेट कर पाते हैं। जब एक ओल्ड पर्सन देखता है अपनी यंग एज की फोटो, तो भी वो पहचान जाता है। तो हु इज दैट पर्सन, कौन कौन पहचानता है इस बात को? ओके, बट मेमोरी भी चली जाती है, आपको पता है लोगों को, राइट? बट आप खुद को आइडेंटिफाई कर लेते हो, राइट? कि मतलब मैं ऐसा था आज से जब मैं एक साल का था तो मैं ऐसा था, आई मीन व्हाटएवर यू रिमेंबर यू नो, इवन इफ यू डोंट नो तो भी आप अपनी फोटो देख के भी पहचान जाते हो, राइट? But you are able to relate, right? Mm-hmm. You know, so there is one person that you know, ki main ye hun, correct? And that is not a memory. Think about it deeply, matlab, right? Is it making sense? If not, let me know. Matlab, you know, agar kisi ko kuch aur lagta hai na ki iske alawa kuch aur hai, to jaise memory is a point, right? Kuch aur bhi hai, to hum baat kar sakte hain uske bare mein. Anything. I mean, I am fine going slow. Matlab, koi problem nahi hai. Mere paas bahut time hai. Aap logon ke paas kam hoga shayad. I can sit here for full day if you want. संडे है, मेरे कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो एनीवेज, सो हमारी सारी आइडेंटिटी बदलती रहती है। हाँ, लेकिन आप नहीं बदलते हो, ऐसा नहीं लगता कि आप वही हो, राइट? जो आप जब आप 10th में थे, 8th में थे, इतने पढ़े लिखे नहीं थे, इतने पैसे भी नहीं थे, राइट? आपकी सोच वही थी, आप वही इंसान हो, ऐसा लगता नहीं आपको? अगर थोड़ा कभी ठंडे दिमाग से बैठ के सोचना, राइट? तो वो कौन है जो ये सब बदलने के बाद भी नहीं बदलता? उसको है जो सेम रहता है हमेशा, राइट? सो yeah, so anyways, let's go further. So ये जो दिख रहे हैं साइंटिस्ट, इनका नाम है डॉक्टर हैरी मॉन्सन, ओके? ये इलिनॉइस कॉलेज ऑफ मेडिसिन में प्रोफेसर है एनाटॉमी के, ठीक है? तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ना एक ह्यूमन बॉडी का पता किया कि ह्यूमन बॉडी में क्या क्या होता है, मतलब आखिर ह्यूमन बॉडी है क्या, ह्यूमन है क्या, राइट? जैसे किसी ने बोला ना हमारा ह्यूमन बींग, राइट? तो उन्होंने पता किया ह्यूमन बींग क्या होता है। तो वट ही फिगर्ड आउट इज दैट कि बॉडी का जो मेजर हिस्सा है वो वाटर होता है,
और उसके अलावा उसमें कुछ 5 पाउंड कैल्शियम, 1.5 पाउंड फॉस्फेट, 9 आउंस पोटेशियम, सल्फर, सोडियम, मैग्नीशियम और फिर आयरन, कॉपर, आयोडीन, ऐसे सब कुछ कुछ होता है। ये सारा कॉम्बिनेशन होता है ह्यूमन बॉडी में, राइट। सो ये सब मिला के अगर आप देखोगे तो इन सब की एक कॉस्ट आती है। अगर इनकी कॉस्ट निकाली जाए तो 110 रुपीज आती है, राइट। दैट इज द कॉस्ट। नाउ व्हाट डू यू थिंक, कि क्या आपकी कॉस्ट 110 रुपीज है? व्हाट डू यू थिंक? आप सोचो, मतलब आप जैसे आपका एक दोस्त है, कोई मर्सिडीज में जा रहा है, राइट, 50 लाख की गाड़ी है वो, राइट, और वो 110 रुपए का इंसान है, राइट, और एक्सीडेंट हो गया और मर्सिडीज भी टूट गई और आपका फ्रेंड के भी हाथ पैर टूट गया, राइट, और तो आप क्या करोगे? मतलब आप 50 लाख की मर्सिडीज को बचाओगे या 110 रुपए के दोस्त को बचाओगे, राइट? आई मीन यू नो दैट थिंग टू बी क्वेश्चन, लाइक यू नो, तो कुछ तो है जो इस 110 रुपए के दोस्त को बहुत ज्यादा वैल्यूएबल बना देता है। वॉट इज दैट पार्ट, राइट? हमारा नेल्स होता है, राइट, जब तक हमारी बॉडी में जुड़ा हुआ है तब तक हम उसको बहुत अच्छे से कलर वगैरह करते हैं, मस्त अच्छे तरीके से रखते हैं, हेयर्स के लिए कितनी केयर करते हैं, बट जैसे ही वो हेयर कट जाता है या नेल कट जाता है हम उसे डस्टबिन में फेंक देते हैं, राइट, और खाने में आ भी गया तो हम बहुत दुखी हो जाते हैं, राइट। देयर इज समथिंग जो कि इस बॉडी को जब तक अटैच्ड है तब तक वैल्यू रखती है, एक बार चली गई तो बॉडी को जला दिया जाता है, राइट। कुछ ऐसा हो जाता है जिसके बाद बॉडी की कोई वैल्यू नहीं होती है, बॉडी को हम जला देते हैं या दफना देते हैं, राइट, क्योंकि कुछ तो ऐसा हो जाता है जिसके कारण उस बॉडी की वैल्यू जीरो हो जाती है, जो 110, क्योंकि सेम केमिकल्स हैं, कुछ नहीं बदला, राइट, बट समथिंग हैज चेंज्ड। वो क्या है, मतलब यू नो दैट इज क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड, क्योंकि हमें सब लोगों ने सुना है कि हाँ सोल होता है, कुछ होता है, लेकिन क्या है वो, क्या वो रियल है सच में? दैट इज द क्वेश्चन दैट वी विल ट्राई टू आंसर टुडे। एनी क्वेश्चंस, थॉट्स? Yeah, even after the life. Okay, you don't change. There's no death. Okay. Yeah. Anyways, that's a separate discussion. I'll come to that. Okay. So, yeah, let's go ahead. So, Mehri Manson, this is what he says, right? Now, that's what I was saying. कि मतलब, you know, कुछ चीजें हैं जो नहीं बदलती हैं. अगर हम केमिकल होते हैं ना, तो जो प्यार होता है, मतलब, you know, because scientists say कि it's just a chemical reaction that is happening. Chemical reaction के अलावा कुछ नहीं हो रहा है. अगर ऐसा होता तो जो माँ और बच्चे का प्यार होता है या हस्बैंड वाइफ का प्यार होता है, क्या वो केमिकल रिएक्शन है? मतलब डू यू एग्री विद इट, राइट? मतलब हमने सबने सुना है, हमें ऐसा ही कुछ बताया गया है कि एवरीथिंग इज अ केमिकल रिएक्शन। गुस्सा आता है तो कुछ रिएक्शन होता है, कुछ सेक्रीशन होता है, बट क्या ये सच है? क्या हमें लगता है कि वो सच में एक केमिकल सेक्रीशन हो रहा है? अगर ऐसा होता तो सारे केमिकल्स को, मैं जो बोल रहा था, राइट, आप एक रोबोट के अंदर डाल दो, एक इलेक्ट्रिक वायर लगा दो, क्या उससे एक मॉस्किटो भी पैदा होता है क्या? मतलब इट्स नॉट पॉसिबल, क्योंकि केमिकल्स डोंट डू दैट। लोगों को लगता है कि केमिकल सेक्रीट होते हैं उसके कारण इमोशंस आते हैं। इट कैन बी आर्ग्यूड अदर वे ऑल्सो, हम ये भी बोल सकते हैं कि एक्चुअली जहां पर लाइफ होती है ना वहां पर ही केमिकल सेक्रीट होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप एक लेमन का ट्री लगा लो, उस पर पानी डाल दो, राइट, तो लेमन आ जाएंगे, जिसमें कि काफी तरह के वो एसिड्स होते हैं लेमन में, राइट, तो केमिकल्स पैदा हो गए। लेकिन अगर उसी लेमन को आपने पानी डालना छोड़ दिया, लेमन डेड हो गया, तो कोई केमिकल सिक्रीट नहीं होता उससे, राइट। सो इट कैन बी आर्ग्यूड अदरवाइज ऑल्सो, मतलब यू नो लोग एक साइड पे आर्ग्यू करते हैं, क्योंकि अगर आप साइंटिस्ट, और मैं नहीं बोल रहा हूँ कि साइंटिस्ट आर रॉन्ग, बट द पॉइंट इज कि अगर हम साइंटिस्ट की नजर से देखेंगे ना, एक गुलाब जामुन अगर जाके रख दें तो उनका क्या आंसर होगा पता है? ये गुलाब जामुन जो है एक स्फेरिकल इन शेप है, ब्राउन इन कलर है, एक लिक्विड के ऊपर तैर रहा है जिस लिक्विड की विस्कोसिटी कुछ इतनी है, राइट, और पोरस एलिमेंट का है। दिस इज हाउ उनके लिए गुलाब जामुन का मतलब यही होगा। ये सारी साइंटिफिक बातें करेंगे वो लोग, लेकिन अगर हम अगर उसे मुंह में डालेंगे ना, तो जो समझ में आएगा वो कोई भी साइंटिस्ट एक्सप्लेन नहीं कर सकता, किसी भी फॉर्मूले से एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है। सो दैट इज हाउ साइंटिस्ट लुक एट लाइफ। लाइफ का मतलब उनके लिए कुछ केमिकल रिएक्शंस हो रहे हैं, और वो केमिकल रिएक्शंस बंद हो जाएंगे तो लाइफ बंद हो जाएगी। बट क्या ये सच है, इस क्वेश्चन को पूछना चाहिए हमें, मतलब। एनीवे, अगर कोई मेरी बात से एग्री नहीं करता है ना, तो प्लीज आस्क, अदरवाइज I will not be able to help it. मुझसे पूछो आप अगर कुछ नहीं समझना था। So anyways, that's what I was saying, right? कि मतलब अगर हम केमिकल नहीं है तो फिर हम कौन है? ये क्वेश्चन सारा यही है कि हमारा रियल आइडेंटिटी क्या है। लाइक फॉर एग्जाम्पल, इसे सब जानते होंगे, राइट, मतलब श्रीदेवी, मतलब एट वन पॉइंट ब्यूटी क्वीन जैसी होती थी, सभी लोग इनके मतलब यू नो फैन थे, काफी सारे लोग उस जनरेशन के सारे लोग उस समय फैन होते होंगे, राइट, और अनफॉर्चुनेटली शी पास्ड अवे, राइट, सबको पता होगा, समवेयर इन आई थिंक
UAE or somewhere she was, right? But she passed away. And this is how she looked like after death. The same chemical, right? कोई chemical में कोई भी difference नहीं आया है. Same chemical composition है. पर फिर भी nobody finds her attractive. तो क्या डिफरेंस आ गया? अगर अगर सेम केमिकल्स थे, सेम सब कुछ था, तो फिर क्या ऐसा डिफरेंस हो गया कि उनको अट्रैक्शन खत्म हो गया? वो कौन सा स्पार्क था, वो कौन सा अट्रैक्शन था जो खत्म हो गया? आई डोंट नो, किसी ने शंकराचार्य का नाम सुना है क्या? ओके, मोस्ट एवरीवन, हाँ, आदि शंकराचार्य, देयर आर मेनी, बट या. सो शंकराचार्य ने एक पोयम लिखी थी जिसका नाम है भज गोविंदम. एनीबडी हर्ड दैट? एनीबडी नोस, रिमेंबर? किसको याद? भार्या बिभति तस्मिन् काये भज गोविंदम्. इट्स लाइक दैट. सो बेसिकली वो क्या बोलते हैं कि यावत पवनो निवसति देहे, यानी कि जब तक पवन होती है, पवन मींस लाइफ, लाइफ एयर जब तक होती है ना बॉडी के अंदर, तब तक तावत पृच्छति कुशलम गे, तब तक सब लोग आके पूछते हैं कैसे हो आप, हाउ आर यू, ऐसी बातें सब लोग करते हैं जब तक आपकी लाइफ में लाइफ एयर होती है बॉडी में. ओके, गतवती वायु देह पाए, यानी कि जैसे ही वो वायु चली जाती है देहा से. ओके, भार्या बिभति तस्मिन् काये, यानी कि जो भार्या, जो वाइफ होती है ना, वो भी आपकी बॉडी को टच नहीं करना चाहती है. ठीक है, दिस इज द सिचुएशन, राइट? आई होप यू कैन रिलेट टू इट, राइट? मैंने बीच में न्यूज़पेपर में पढ़ा था, एक बैंगलोर में एक ऐसा केस हुआ था, एक वाइफ और हस्बैंड रहते थे अकेले, और हस्बैंड का कुछ पैंक्रियास बस्ट हो गया रात में, एंड ही डाइड. ओके, एंड ही डाइड, एंड वाइफ की हालत खराब हो गई रात में. मतलब यू नो, जस्ट सीइंग हर हस्बैंड लाइक दैट डेड, मतलब अकेले घर में, शी वॉज नॉट एबल टू टॉलरेट. उसने बोला कि मैं इस घर में रह नहीं सकती. पड़ोसी के घर में रात भर रुकी, फोन किया घर वालों को कि भाई आप आ जाओ, मुझे रात में इस बॉडी के साथ रहना अच्छा नहीं लग रहा है, डर लग रहा है. ओके, सुबह जब मॉर्निंग हुई, लोग आए, तो फिर जो भी किया वो किया, राइट? तो दिस इज वॉट ये वर्स बोलती है, कि यानी कि अगर लाइफ एयर नहीं है, तो फिर आपकी वाइफ भी ना आपके पास आने से डरेगी. इसलिए शंकराचार्य कहते हैं भज गोविंदम. सो एनी वे, दैट्स अ एडवांस टॉपिक, बट सो बॉटम लाइन इज दैट, राइट? कि ऐसा क्या चीज है, वो कौन सी स्पार्क है, चली गई तो फिर सब खत्म हो गया. जैसे मैं बोल रहा था ना कि हाथ की अगर नेल्स कट गए या बाल कट गए, तो उसके बाद उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है. उनकी मतलब यू नो, आप एक रुपए में भी कोई नहीं लेगा उसको, आप डस्टबिन नहीं फेंक देते हो फटाफट से, अदरवाइज आप उसको कितने अच्छे से नेल पेंट कर दो. सो वो क्या है जो चली जाती है और जिसके बाद ये सारा कुछ होता है, राइट? एक्वेरियम में फिशेस को हम सब देखते हैं, बट अगर फिश डेड हो जाती है ना, तो उसके बाद कोई उनको कोई नहीं देखना चाहता है, उसको निकाल के फेंक देंगे हम फटाफट से. So what is it that goes away? And this is real. We can feel it, right? हमारे आसपास. And this is all scientific. मतलब हम perceive कर सकते हैं इस चीज को, right? I hope कोई अगर disagreement है तो बता दीजिए, मतलब no. We'll figure out. Okay. So yeah, this is what I was saying, right? कि chemicals सारे same हैं, लेकिन feeling, thinking, desires, movement सब खत्म हो गया. तो क्या था जो चला गया, right? So बट सोल इज गॉन, मतलब यू नो देयर सम एंटिटी, जो हम इस एंटिटी की बात कर रहे हैं ना, जो स्पार्क की बात कर रहे हैं ना, दैट उस एंटिटी को सोल बोलते हैं, उसी एंटिटी को आत्मा बोलते हैं, जीव बोलते हैं, जिसके चले जाने से शरीर का कोई भी अट्रैक्शन नहीं होता. ठीक है, तो जैसे ये बाकी चीजें है ना, ये सारी चीजें जो हम देख रहे हैं मेरे आसपास, ये बॉटल, ये माइक, ये लैपटॉप, इनमें और हमारी बॉडी में कोई डिफरेंस नहीं है. ओके, सिर्फ और सिर्फ डिफरेंस है उस सोल का, और वो सोल जहां पर भी होता है ना, वहां पर अट्रैक्शन अपने आप पैदा हो जाता है, वहां पर एक्टिविटीज अपने आप पैदा हो जाती है, बी इट ह्यूमन, एनिमल, प्लांट, व्हाटएवर, राइट? सो दैट उसको ही सोल कहते हैं. मतलब सोल जो हमने सुना है ना कि आत्मा होती क्या है, तो यही वो आत्मा है, यही वो चीज होती है जिसको आप, दिस इज द डेफिनेशन, इट क्रिएट्स दैट होल थिंग, सारा ग्रोथ, और हम आगे बात करेंगे, मतलब उसको रियल बनाने की कोशिश करेंगे, बट दैट इज द होल पॉइंट. एनीवे, सो दिस इज व्हाट Krishna says in Bhagavad Gita. So he says, Na jayate mriyate va kadachin, nayam bhutva bhavitava na bhuya, ajo nitya shashvatoyam purano na hanyate hanyamane sharire. So he says ki, Na jayate mriyate va kadachin. Matlab, you know ki, nayam bhutva bhavitava na bhuya. Yani ki,
इट वॉज नेवर क्रिएटेड बेसिकली, ना तो कभी उसका क्रिएशन हुआ है और ना ही कभी उसकी डेथ होती है. ओके और अजो नित्य शाश्वत हो यम पुराणों, मतलब बहुत ही एंशियंट चीज है और हमेशा से वैसी ही है और हमेशा वैसी ही रहेगी. ओके और ना हन्यते हन्य माने शरीर, यानी कि बॉडी की डेथ होने के बाद भी उसकी डेथ नहीं होती है. आई वाज सेइंग दैट राइट, कि बियॉन्ड बॉडी के भी आप वही रहते हो. ओके मतलब कुछ चेंज नहीं होता, दैट थिंग वो जो एंटिटी है ना वो शाश्वत है, हमेशा से है और हमेशा वैसी ही रहेगी. ओके इट्स इटर्नल थिंग एंड ऑलवेज बी लाइक दैट, इट हैज ऑलवेज बीन लाइक दैट. ओके और उसका ही नाम सोल है. Does it make sense? Can you feel that soul within you? Because आप सोचो आप बचपन से वही थे और अभी भी वही हो, मतलब यू कैन आइडेंटिफाई, चाहे आप बचपन में आपका, आप सोचो कि आपकी थिंकिंग कैसी थी, कैसा वो था, क्या कुछ चेंज हो गया है, मतलब यू नो एज अ पर्सन काफी कुछ चेंज हुआ है, आप बहुत सोफिस्टिकेटेड बन गए हो, लेकिन अपने आप को आप आइडेंटिफाई कर सकते हो राइट. आज से 5 साल पहले मैं ये था और 5 साल बाद मैं ये होऊंगा, थिंग्स लाइक दैट. वो कौन है जो 5 साल पहले ऐसा था राइट, वो सेम है और वही वो सोल है. एनीवेज सो या एग्जैक्टली, सो ये कहते हैं भगवान इन शॉर्ट की मतलब सोल के लिए कभी बर्थ और डेथ नहीं होती है, वो एक इटर्नल एंटिटी है. ओके वो हमेशा से वैसी ही है और वैसी ही रहेगी. एनी थॉट्स, आप लोग सब चुप है इसलिए मुझे वो लग रहा है कि अगर अगर किसी के कुछ थॉट्स है, क्वेश्चन है, कॉन्फ्लिक्ट है, कंक्लूजन है तो बताइए. मतलब एनी थिंग दैट यू वांट टू टॉक अबाउट, नथिंग, ओके कूल. All right, so हम आगे चलते हैं. Yeah, so this is how it looks like. ये जो आप बहुत क्लियर नहीं है, बट बेसिकली सोल और बॉडी दो अलग चीजें होती हैं. अगर हम ध्यान से देखेंगे ना तो बॉडी जो है, जो मैं बोल रहा था कि बॉडी एक डेड मैटर है, एक जड़ पदार्थ होता है, और सोल जो है वो स्पिरिट है. लाइक हमने ये वर्ड सुना है राइट, स्पिरिचुअलिटी. काफी लोग बातें करते हैं स्पिरिचुअल होना है, स्पिरिचुअलिटी के बारे में जानना है, बट अगर आपने स्पिरिट के बारे में नहीं जाना ना तो देयर इज नो स्पिरिचुअलिटी. अगर हमें यही नहीं पता ना कि स्पिरिट क्या है तो स्पिरिचुअलिटी जैसी कोई चीज नहीं है. वी कैन नॉट मेक एनी सेंस आउट ऑफ इट, इट्स नॉट पॉसिबल. ठीक है, तो इससे पहले ये सबसे पहला समझने वाली बात यही है. मतलब जब अर्जुन बहुत कंफ्यूज थे ना तो कृष्ण ने उनको सोल्यूशन नहीं दिया था, कृष्ण ने उनको सिर्फ ये बताया था कि आप सोल हो. ठीक है, पहला यही समझाया था और उसके बाद कुछ और बातें बताई थी. ठीक है, तो क्योंकि ये सबसे पहला फर्स्ट लेवल है, इसके सुने बिना, इसको समझे बिना आप आगे कुछ भी नहीं समझ सकते, पॉसिबल ही नहीं है. ओके तो बॉडी जो है वो मैटर होती है और सोल होता है स्पिरिट, और बॉडी कॉन्शियसनेस कभी नहीं होती, मतलब हमेशा से ही मरी हुई होती है. ठीक है, डेड मैटर है और बॉडी चेंज होती रहती है, कभी छोटी रहती है, कभी बड़ी होती है, पर जो सोल है ना, आत्मा जो है, उसमें कोई भी चेंज नहीं आता, कभी छोटी से बड़ी नहीं होती है, वो वैसी की वैसी ही होती है, मतलब कॉन्स्टेंट जैसी थी वैसी ही रहती है. और बॉडी जो है वो टेम्परेरी है, यानी मर जाती है फिर से, मतलब यू नो खराब हो जाती है. जैसे कि एक ऐसा होता है ना कि आपके पास एक छोटी सी साइकिल होती है छोटी एज में, और साइकिल फिर थोड़े टाइम बाद आप छोड़ देते हो, फिर बाइक ले लेते हो, फिर बाइक को छोड़ के कार ले लेते हो, और सोल इसी तरह से कभी एक बॉडी पे जाता है, फिर उसके बाद किसी और बॉडी पे, कभी एंट में, कभी एलिफेंट में, कभी काउ में, कभी ह्यूमन में, इस तरह से इधर उधर जाता रहता है. ओके डिपेंडिंग ऑन द नीड एंड व्हाटएवर राइट. सो बट सोल इज इटर्नल, जो इटर्नल चीज है ना, जो घूम रही है इधर से उधर, वो सोल है. एंड दिस इज द रियलिटी. कुछ भी मतलब यू कैन नॉट डिफाइन दैट राइट. राइट एक पार्श लाइक हिंदू टाइप में वो सोल है. हां दैट गिव्स दैट बॉडी सम क्लियरिंग स्टफ राइट. बॉडी का ग्रोथ क्या है, व्हाट इज दैट ग्रोथ कैसे होता है, अब वो मैं बताता हूं आगे आपको. देखिए पेड़ भी बड़ा होता है, बच्चे भी बड़े होते हैं, जानवर भी बड़े होते हैं. हम थोड़ा सा बात करते हैं, थोड़े स्लाइड के बाद इस बारे में बात करते हैं कि सोल का इस ग्रोथ से क्या लेना देना है. बट ये एक इंडिकेशन है, पता है, ग्रोथ होना एक इंडिकेशन है कि उसके अंदर सोल है. जिसके अंदर सोल नहीं होता उसका ग्रोथ नहीं होता. आपका लैपटॉप जो है वो डेस्कटॉप नहीं बन जाता, कि एक पाम टॉप था फिर लैपटॉप बना फिर डेस्कटॉप बन गया. आत्मा कांस्टेंट है, लेकिन आत्मा जहां पर होती है ना वहां पर कुछ 6 चीजें शास्त्र बताते हैं कि होती ही होती है, उनमें से एक है ग्रोथ. ओके बिना ग्रोथ हमने अपने एक इंडिकेशन है कि इसके अंदर आत्मा है. अगर किसी चीज का ग्रोथ नहीं हो रहा है तो उसके अंदर आत्मा नहीं है. एज ए सेट की राइट, ये माइक थोड़े टाइम बाद लंबा वो नहीं हो जाएगा मतलब. और हम समझते हैं इस बात को, मतलब ये कॉमन सेंस भी है, ऐसा ही है कि हमने देखा है बच्चे बड़े होते हैं, जानवर भी बड़े होते हैं, पेड़ भी बड़े होते हैं राइट. बट लैपटॉप बड़ा नहीं होता, हमें पता है क्यों नहीं होता.
आत्मा का रोल है, आत्मा का ही रोल है, क्योंकि मैटर जो है, जो जड़ है ना, उसको मैन्युपुलेट, मतलब यू नो ये जड़ ऐसे का ऐसा ही है, ये मरा हुआ है हमेशा, जो आप देख रहे हो साइड में, पर आत्मा जो है ना वही मेन चीज है जो इस जड़ पदार्थ को मैन्युपुलेट करती है। फॉर एग्जाम्पल ये जो बिल्डिंग बन गई है, ये किसी के कारण, कुछ जीवित लोगों के कारण बनी है, राइट। ये जो माइक चल रहा है वो भी कुछ जीवित लोगों के कारण ही चल रहा है, ओके। डेड मैटर्स कुछ नहीं कर सकते, डेड मैटर डेड होता है, वो उसकी कोई क्रिएशन नहीं होती है। तो जो क्रिएट मैनिपुलेट का जो तरीका है ना जड़ पदार्थ को, वो चेतन ही करता है, वो सिर्फ आत्मा या सोल ही उसे मूव करता है और उसे कंट्रोल करता है। मतलब ये नॉर्मल है इस वर्ल्ड में, आप कहीं पर भी ऑब्जर्व कर लो, ऐसे ही होता है, अपने आप कुछ नहीं होता, राइट। तो वो सोल ही मैटर को कंट्रोल करता है और मैनिपुलेट करता है, और यही वो करता रहा है सदियों से, दिस इज व्हाट इट इज डूइंग फॉर सम टाइम। सो क्वेश्चन, यस, चेतन जड़ को मैनिपुलेट करता है, हाँ, तो जो जड़ कर्म करती है वो चेतन को कैरी करता है। मतलब आज हम एक जन्म में रहते हैं ना, पिछले जन्म के कर्म थे जो आप बच गए हैं, जो बुरा हो रहा है पिछले जन्म के कर्म है या अच्छा हो रहा है, वो हमेशा से ही मरी हुई है, ठीक है। आपने अगर स्पून से उठा के खाना खाया तो स्पून की गलती है या आपकी गलती है, ठीक है, स्पून की कोई गलती नहीं है, खाना तो आपने खाया तो, राइट, तो किसकी गलती है? तो इसमें आत्मा क्या, आत्मा शुद्ध है, विशुद्ध है, क्या है? हम इस बारे में बात करेंगे, अगर आप थोड़ी स्लाइड्स वेट करोगे ना तो मैं इस बारे में भी बात करूंगा कि आत्मा होती क्या है और आत्मा एक्चुअली ये चक्कर क्या है। मतलब जो हमने सुना है ना कि क्या ये जन्म मरण का चक्कर क्या है, कर्म क्या है, और अगर हम अब कुछ हफ्ते साथ रहोगे ना तो मैं आपको ये सारी चीजें समझा दूंगा, आप चिंता नहीं करो। लेकिन इस सेशन के खत्म होते होते भी, आई नो कि अभी 12 बज गए हैं, हम 10-15 मिनट और लेते हैं, एटलीस्ट कुछ तो करते हैं, राइट। बट क्योंकि हमने लेट शुरू किया भाई देव, अगर आप लोगों को याद हो किसी को तो 15 मिनट तो बनते ही है मेरे, राइट। आई होप यू आर ओके विद दैट, राइट। So, I will answer all of that. मतलब you know, उसकी आप चिंता नहीं करो, but as I gave the example कि कोई तो है, अगर एक स्पून को उठा, स्पून ने चोरी से, आपने स्पून से उठा के खा लिया तो चोरी स्पून की नहीं लगती है, राइट, चोरी आपकी लगती है। सिमिलर थिंग इज गोइंग ऑन हियर, बट आत्मा अकेली नहीं है यहाँ पे इस बॉडी के अंदर, इस बॉडी के अंदर और भी बहुत कुछ है, okay? बहुत सारी और भी चीजें हैं, विल टॉक अबाउट ऑल ऑफ इट। आप इंटरनेट से, यूट्यूब से, टीवी से हम लोग स्पिरिचुअलिटी सीखते हैं एक्चुअली, राइट। बट आपको पता नहीं है कि वहां पर जो आपको सिखाया जा रहा है कितना मैनिपुलेटेड है। वहां पे हो सकता है कि रामायण के अंदर सीता और राम गाना भी गाने लग जाए, राइट, कुछ ऐसी चीजें भी होने लग जाए जो आपको किसी भी शास्त्र में नहीं लिखा हुआ है। वो टर्म्स वो सारा सेम यूज होगा, पता है आपको, लेकिन लेकिन उसका मीनिंग क्या है रियल में, वो थोड़ा थोड़ा ट्विस्ट हो जाता है बेस्ड ऑन द अंडरस्टैंडिंग, और कभी कभी उनको थोड़ा मसाला भी डालना होता है, राइट, तो उसके लिए भी थोड़ा रोना धोना, थोड़ा यू नो सोप वगैरह भी डाल देते हैं वो, तो इसलिए इतना ट्रस्ट करना चाहिए। जैसे हम इंजीनियरिंग करते हैं, राइट, तो हम किसी पान वाले के पास तो नहीं जाते हैं, भाई मुझे इंजीनियर बनना है, कुछ बताओ क्या करना चाहिए टाइप, है ना। हम क्या करते हैं, एक अच्छे कॉलेज में जाते हैं और एक अच्छी बुक पर पढ़ते हैं, ऑथराइज्ड बुक पढ़ते हैं, और फिर हम इंजीनियरिंग करते हैं। उसी तरह से अगर आपको स्पिरिचुअलिटी सीखनी है ना, तो आपको किसी ऑथराइज्ड पर्सन के पास जाना पड़ेगा, ओके, और ऑथराइज्ड बुक्स पढ़नी पड़ेंगी, और तभी आप स्पिरिचुअलिटी सीख सकते हो, अदरवाइज कोई तरीका नहीं है उसको सीखने का, ठीक है। तो टीवी, यूट्यूब, इंटरनेट, सॉरी, मतलब यू नो ऐसे आप बोलोगे तो ऐसे बड़े बड़े दूसरे रिलीजन्स के भी लोग हैं जो वेदों पे बातें करते हैं, राइट, आई डोंट वांट टू टेक द नेम्स, राइट, वी हैव नेवर रेड वेदस, मतलब यू नो, तो बात तो कोई भी कर सकता है, कुछ भी कर सकता है, क्या फायदा उससे, मतलब, हाँ, तो सिर्फ गुरु शिष्य परंपरा से ही ये नॉलेज प्राप्त करना पॉसिबल है। टू गेट दैट नॉलेज एक ही तरीका है, गुरु शिष्य परंपरा, देयर इज नो अदर वे, ओके। आपको थोड़े साल लगाने पड़ेंगे इस चीज में, थोड़ी बातें सुननी पड़ेंगी, ठीक है, थोड़े बिल्कुल नंबर इज फिक्स्ड, बट इट्स ह्यूज। मतलब देखिए सोल कहाँ कहाँ नहीं है, मतलब अगर आप देखोगे ना, आप कई
टॉयलेट होती है, टॉयलेट के नीचे एक थोड़ी सी ग्रीन कलर की वो लगी होती है, उसके अंदर भी सोल है एक्चुअली, काई जो लगी होती है, ऐसी आप सोच नहीं सकते हो, मतलब शास्त्र बताते हैं कि कोने कोने में सोल भरे हुए हैं मतलब वर्ल्ड में, मतलब हमारे लिए इमेजिन करना मुश्किल है, आप कैसे कैसे लोग जमीन खोदते हैं, जमीन के अंदर से उनको कुछ तो एक छोटे मोटे जानवर निकल आते हैं, राइट, तो सोल बहुत जगह पे है, सोल को जहां पर भी मिलता है मौका ना, जिस भी फॉर्म में दे आर डूइंग समथिंग, वो क्यों कर रहे हैं, ऐसा क्या कर रहे हैं, क्या ये कर्म है, क्या रीबर्थ है, इस बारे में हम जाएंगे, चिंता मत करो आप, मतलब हम बहुत मेथोडिकली धीरे धीरे जा रहे हैं, बट हम जब जब खत्म होगा ना ये, तो आप टीवी वालों से भी बहस कर पाओगे, ठीक है, मतलब हाँ क्वेश्चन बहुत बड़ा है, हम लोग के इमेजिनेशन से थोड़ा बड़ा है बेसिकली, बट हाँ फिक्स्ड है, राइट, ओके, सो वी गो फर्दर, आई विल ट्राई टू टेक अनदर, पता नहीं कितना टाइम, तो बेसिकली द पॉइंट ये है कि दिस इज वेरी वंडरफुल पिक्चर एंड दिस डिस्क्राइब्स हाउ सोल दिखता है एक्चुअली, तो ये जो आप देख रहे हो ना, आपको ऐसा लगता है कि आप मिरर में अपने आप को देख रहे हो, राइट, दिस इज हाउ यू थिंक, बट रियलिटी क्या होती है कि आपके हार्ट के पास कहीं तो कोई और बैठा हुआ है ड्राइवर की सीट पे, जो कि इस बॉडी को के अंदर बैठा हुआ है और उसकी मशीनरी को कंट्रोल कर रहा है, और उसने ये मिरर आगे किया हुआ है और उसमें वो अपने आप को देख रहा है, and this is reality as per scriptures, ठीक है, मतलब भगवत गीता में श्लोक है as it is, okay, यंत्रारूढानि माया, बोलते हैं कि मतलब माया के यंत्र पे बैठ के स्ट्रगल कर रहा है सोल, दिस व्हाट इज गोइंग ऑन, ठीक है, तो ये सोल है जो व्हाइट कलर का कोई बैठा हुआ है, इमेजिन दैट इट इज अ सोल, मतलब शास्त्र बताते हैं, उपनिषद बताते हैं कि हार्ट के रीजन में बाल का जो अगर एक बाल है ना, उसके अगर आप मतलब हाउ टू टेल इट, लाइक 1000 हिस्से करके करोगे और उसके फिर और करोगे, तो फिर वो जो एक पीस होगा उस साइज का सोल होता है, और उसको वो हार्ट के रीजन में बैठा होता है और ये सारा कुछ वो कर रहा होता है, ओके, दैट इज द स्पार्क दैट इज सिटिंग हियर इन अवर हार्ट, कठोपनिषद में और भी एक उपनिषद में इसके बारे में आता है, सो दैट इज वॉट इट इज, आप पीछे देख रहे हो एक और कोई भी बैठे हुए खड़े हुए हैं ऐसे करके, राइट, उनका नाम परमात्मा है बेसिकली, आपने सुना होगा आत्मा और परमात्मा, राइट, तो परमात्मा दैट्स अ डिफरेंट टॉपिक, बट परमात्मा भी एक और जीव होते हैं जो हमारे अंदर होते हैं, जो कि सारी चीजें डायरेक्ट कर रहे होते हैं, मतलब ही इज वेटिंग कि मतलब सोल सुधर जाए, थिंग्स लाइक दैट, तो शास्त्र बताते हैं कि एक अंदर आत्मा होती है और एक परमात्मा होता है, सोल होता है और सुपर सोल होता है, और ये दो चीजें आपके हार्ट के विजन में कहीं पर बैठी होती है, और उनका साइज भी डिस्क्राइब्ड है, उनका डायमेंशन और सब कुछ डिस्क्राइब्ड है, कौन खड़ा है, कौन बैठा है, क्या कर रहा है, क्यों कर रहा है, सब कुछ डिस्क्राइब्ड है शास्त्रों में, एनीवेज, सो हाँ बोलिए, नहीं क्यों हाँ, तो एक्चुअली ये साइज क्यों डिस्क्राइब किया गया, इतना छोटा साइज डिस्क्राइब किया गया है ना कि आप ऑब्जर्व नहीं कर सकते हो, ठीक है, द रीजन शास्त्र इसको डिस्क्राइब इसलिए करते हैं कि आप इसको कंसीव कर सको, एटलीस्ट कॉन्सेप्चुअली आप समझ सको कि ऐसी एक टेंजिबल चीज है, कहने का मतलब ये है, क्योंकि कहने का मतलब समझ लो ना कि मतलब अदरवाइज ये हो जाएगा कि कुछ तो हवा है क्या, मतलब क्या है सोल, नहीं नहीं बहुत टाइनी सा पार्टिकल है कहीं पर, दैट इज द वे टू अंडरस्टैंड, राइट, डोंट थिंक वो कुछ मटेरियल है, मैटर और जो स्पिरिट होता है ना, मतलब जो जड़ और चेतन है ना, ये ऑयल और वाटर की तरह होता है, दे डोंट मिक्स, मतलब इनके बीच में कोई कॉम्बिनेशन ही नहीं है, सब कुछ उल्टा उल्टा चलता है, ओके, राइट, सो या दिस इज हाउ इट लुक्स लाइक, नाउ फ्रॉम मटेरियल पॉइंट ऑफ व्यू दीज आर ऑल केमिकल बंडल्स, राइट, बीट एलिफेंट और अ काउ और अ पर्सन और अ डॉग और अ कैट और व्हाटएवर, राइट, और ये सब खत्म हो जाता है आफ्टर डेथ, एवरीथिंग इज डेड, राइट, बट अगर हम स्पिरिचुअल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो ये सारे के सारे सेम है, इनमें कोई डिफरेंस नहीं है, सबके अंदर एक सिमिलर स्पिरिचुअल स्पार्क है जो कि एक जैसा ही है, एक ही साइज का है, एक ही तरह का है, कोई डिफरेंस नहीं है दैट वे कि ये वाला बेटर सोल होगा, ये वाला गंदा सोल होगा, ऐसा कुछ नहीं है, दे आर ऑल सोल्स, ओके, और अब ये कहां से आता है सोल, कैसा, क्यों, क्या, वो सब सब आंसर करेंगे हम, चिंता मत करो, ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, ओके, नाउ तो दिस इज हाउ इट इज, लाइक अगर हम सोचेंगे ना, तो एक एक बर्ड है, आप देखोगे अगर कोई एक लेडी क्या कर रही है, बहुत ही सोने का पिंजरा है, उसके अंदर एक बर्ड है, अब वो पिंजरे का बहुत ध्यान रख रही है, उसको साफ सफाई करती है, धूल झाड़ती है, सब कुछ करती है, लेकिन बर्ड को खाना नहीं देती है,
तो क्या होगा, बर्ड तो मर जाएगी, राइट। हम क्या कर रहे हैं, हम अगर आप देखोगे तो हम अपनी बॉडी के लिए नेल पॉलिश, अगर आप जाओगे किसी डिपार्टमेंटल स्टोर में, राइट, सब कुछ बॉडी के लिए मिलता है, राइट, हेयर के लिए, वट एवर यू थिंक, राइट, टीथ के लिए, नेल्स के लिए, वट एवर, राइट, बॉडी सोप और ये और वो, क्या क्या सब कुछ, हर पार्ट के लिए। नाउ व्हाट अबाउट सोल, दैट इज ऑल्सो अ रियल थिंग, इनफैक्ट एज वी हैव टॉक्ड अबाउट कि हम ही सोल हैं, आई एम दैट सोल, अगर मैं खुद सोल हूँ तो मैं अपने लिए क्या कर रहा हूँ, राइट, नथिंग, ओके, सो देयर इज अ वे टू नरिश द सोल ऑल्सो, नहीं, सोल एक, इसीलिए मैंने बताया, इसीलिए मैंने वो आंसर किया कि सोल एक टेंजिबल चीज है जो आपके हार्ट के रीजन में बैठा हुआ है, ओके, और उसके होने के कारण भगवत गीता क्या बोलती है कि वो सोल जब रहता है जहां पर ना, तो जैसे सन होती है ना, जैसे अब मैं पीछे देखूं अगर, तो मुझे सन को जाके देखने की जरूरत नहीं है, मतलब सुबह है या शाम है तो मैं पीछे देखूंगा, मुझे कुछ लाइट दिखेगी, तो आई विल से कि सुबह हो रखी है सनलाइट को देख के। इसी तरह सोल की भी एक सोल साइन होती है, ओके, वो सोल साइन जो है ना, उसको देख के आप बता सकते हो कि सोल है। अगर किसी की बॉडी में सोल है तो वो पूरी की पूरी बॉडी उस सोल शाइन से बिहेव करती है वैसी, और उस सोल शाइन को हम बोलते हैं कॉन्शियसनेस, ओके, चेतना जो बोलते हैं ना, तो चेतना जो है वो आपकी बॉडी में सोल होने के कारण, आत्मा होने के कारण वो चेतना आती है और वो फिर आपकी बॉडी को चलाती है। डज मेक सेंस? और वो चेतना क्या होती है, हम उस पर भी बात करेंगे, तो आप थोड़ा होल्ड ऑन करो, ओके, सो इज इट बोरिंग, आप लोग थक गए हो, ब्रेक चाहिए, क्वेश्चन पूछना है, कुछ करना है, एनीथिंग, वाटर वगैरह, ओके, इज इट इंटरेस्टिंग या नहीं, फालतू में कुछ बातें हो रही है इधर उधर के, ओके, सो या, सो वही मैं बोल रहा था कि लोग अपनी रियल आइडेंटिटी को छोड़ के ना, सोल के बारे में सोचने की बजाय ना, बॉडी के बारे में ही सब कुछ सोचते हैं। हम जो भी करते हैं, हम बॉडी को अच्छा करने के लिए करते हैं, बट सोल खुश रहे इसके लिए कुछ नहीं करते। Somebody was saying, right, कि ये घर कुछ अलग सा लग रहा है, राइट, कुछ मंदिर जैसा लग रहा है, इट इज डिफरेंट, राइट, ऐसा क्यों है ये घर, मतलब ऐसा कभी देखा नहीं है, राइट, तो हम सोल के लिए क्या करते हैं अदरवाइज, हमने क्या किया सोल के लिए कि हमारा सोल शांति से रहे, मतलब यू नो हम खुश रहे, क्योंकि सोल की शांति मटेरियल चीजों में नहीं है। मैंने बताया ना कि मैटर और स्पिरिट मिक्स नहीं होते, ओके, मैटर के लिए आप कुछ भी कर लो, उससे स्पिरिट को कोई फर्क नहीं पड़ता, स्पिरिट को लगता है कि वो मैटर को मैनिपुलेट करके खुश हो जाएगा। मैंने बोला ना कि स्पिरिट जो है वो मैटर को मैनिपुलेट करता है, राइट, लेकिन उसको ऐसा वो क्यों करता है, क्योंकि उसको लगता है कि ऐसा करने से उसको मजा आएगा, बट मजा आता नहीं है, दैट इज द प्रॉब्लम, क्योंकि मैंने बताया ना कि आपको वो ऑयल और वाटर की तरह है, मिक्स नहीं होते, ठीक है, आप कितना भी बॉडी को खाना खिलाओ फिर भी आपको मजा नहीं आता, आपको लगता है और, राइट, ऐसा लगता है ना, मतलब कोई भी लोग नशा करते हैं, क्यों करते हैं, क्योंकि और, बट वो नहीं आता, वो आता नहीं है, मतलब यू नो लोगों ने इतने पैसे कमाए, इतने घर बनाए, इतना सब कुछ किया, सोचा था मजा आएगा, राइट, मतलब हमारे बचपन में थे, हमारे पेरेंट्स ने बोला कि नहीं नहीं इंजीनियरिंग कर लो फिर मजा आएगा, फिर नहीं आई, फिर बोला कि नहीं नहीं शादी कर लो फिर मजा आएगा, फिर भी नहीं आया, फिर बच्चे हो जाएंगे तो मजा आएगा, फिर भी नहीं आया, राइट, फिर लगा कि नहीं बच्चे बड़े हो जाएंगे ना, उनकी शादी हो जाएगी तब मजा आएगा, फिर भी मजा नहीं आता, तो मजा आता ही नहीं है, तो क्या है, क्यों नहीं आता मजा, दैट इज द क्वेश्चन टू बी आस्क्ड, क्योंकि जो सोल है ना वो बॉडी के साथ, बॉडी को एंजॉयमेंट देने से मजा नहीं आता सोल को, उसके लिए कुछ और करने की जरूरत है, ओके, इसलिए इन्होंने अपना घर ऐसा बनाया है, ओके, सो एनीवेज, या दिस लास्ट टॉपिक आई विल टॉक अबाउट and then we will not talk about beyond that, क्योंकि मुझे पता है कि आप लोग थक जाओगे, तो ये है कि हम साइंटिफिक प्रूफ के बारे में बात करते हैं, कि हमने बात किया कि सोल है, लेकिन सोल का क्या प्रूफ क्या है, मुझे बताओ, ये सब बातें तो ठीक हो गई, शास्त्र उपनिषद में ऐसा लिखा है, उसमें ऐसा लिखा हुआ है, भगवत गीता में ऐसा लिखा हुआ है, लेकिन मैं कैसे मानूं कि सोल है, क्या कुछ साइंटिफिकली प्रूव कर सकते हो आप, सो विल टॉक अबाउट सम ऑफ इट, ठीक है, सो कपल ऑफ प्रूफ्स, बहुत सारे प्रूफ्स हैं, तो ये सारे प्रूफ्स हैं, तो पहले से शुरू करते हैं, तो पहला प्रूफ है जिसको बोलते हैं कॉमन सेंस। कॉमन सेंस बहुत कॉमन नहीं है जनरली वर्ल्ड में, बट अगर ध्यान से सोचोगे तो आपको दिखाई देगा सोल अपने आसपास, ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल हम क्या बोलते हैं, पता है, जैसे वॉच है मेरे पास, मैं क्या बोलता हूँ, माई वॉच, राइट, मैं आई वॉच नहीं बोलता हूँ, राइट, ऐसे माई वॉच का क्या मतलब है कि वॉच अलग है, मैं अलग हूँ और ये वॉच मेरी है, राइट, राइट, वॉच इज डिफरेंट, आई एम डिफरेंट एंड वॉच बिलोंग्स टू मी, राइट, इसका मतलब होता है माई वॉच, करेक्ट, अभी मैं क्या बोलता हूँ, माई बॉडी, राइट, हम ये नहीं बोलते हैं आई बॉडी, राइट, माई हैंड, माई आईज, ठीक है ना, हम क्यों बोलते हैं ऐसा कि माई बॉडी का क्या मतलब है कि बॉडी इज डिफरेंट, आई एम डिफरेंट, बॉडी बिलोंग्स टू मी, जैसे कि हम बोलते हैं, राइट, कि मेरा फोन है माई फोन, ओके, ये सिर्फ लैंग्वेज की चीज नहीं है, हिंदी में भी बोलोगे तो यही सुनाई देगा, हम क्या बोलते हैं कि आई सी थ्रू माई आईज, मैं अपनी आंखों से देखता हूँ, राइट,
क्यों बोलते हैं ऐसा? क्योंकि मतलब मेरी आंखें अलग है और मैं आंखों से देखता हूँ. कौन देखता है आंखों से? राइट, दैट क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड. राइट, कौन है वो जो देखता है आंख से, है ना? तो ये लैंग्वेज की बात नहीं है, बट ये कॉमन सेंस है जो कि हमारे आसपास है. सब कुछ हमने सबने सुना हुआ है, जानते हैं हम. जैसे कि फॉर एग्जाम्पल, ये एक पर्सन कोई डेथ हो जाती है तो हम क्या बोलते हैं? शी पास्ड अवे. राइट, मतलब शी पास्ड अवे मतलब कहाँ पास होके कहाँ चले गए, कौन पास होके चला गया? हाँ, वही मैं बोल रहा हूँ कि ये लैंग्वेज की बात नहीं है. आप किसी भी लैंग्वेज में ले लो, गुजर गए मतलब कौन गुजर के चला गया, एक वो चले गए, है ना? मराठी में बोलते हैं ते गेला, मतलब यू नो, या कुछ और किसी और में, गुजराती में कुछ और बोलते हैं, सिंधी में कुछ और बोलते हैं, बट सबका मतलब यही होता है. आप कोई भी लैंग्वेज उठा के देख लो, ओके, इट्स नॉट जस्ट एक लैंग्वेज की बात नहीं है. तो कौन है जो चला जाता है, मतलब कोई था जो चला गया, अब उसके बाद ये बॉडी है उसके बाद. राइट, हम उनका नाम लेके भी नहीं बोलते, हम बोलते हैं बॉडी, बॉडी को जला दो, मतलब क्योंकि बॉडी है वो. राइट, सो कॉमन सेंस भी बताता है कि कुछ है जो चला जाता है, कुछ है जो अलग है बॉडी से. राइट, सो या दैट इज द सोल. राइट, वो जो सोल है वो चला जाता है. सेकेंड प्रूफ ऑफ द सोल इज कॉल्ड कॉन्शियसनेस. मैंने बताया ना कि जैसे जो सोल शाइन है उसको बोलते हैं कॉन्शियसनेस. ये कॉन्शियसनेस है ना, ये सिर्फ लिविंग एंटिटीज में होती है. ओके, व्हाट डज कॉन्शियसनेस मीन? फॉर एग्जाम्पल, मैं मोटरसाइकिल को लेके जा रहा हूँ, ओके, और मोटरसाइकिल को मैं लेके यहाँ से कहीं तो चला जाऊँ, मतलब दिल्ली तक चला जाऊँ, चुपचाप जाती रहेगी, कोई हल्ला नहीं करेगी मोटरसाइकिल, मतलब पेट्रोल डालता रहूँ और वो चलती रहेगी. राइट, अभी अगर मैं एक बैलगाड़ी पे जा रहा हूँ, राइट, अभी वो बैलों को थोड़ी देर तक मैं लेके जाऊंगा यहाँ से, राइट, उसके बाद तो बैठ जाएंगे, मतलब थक जाएंगे ना, तो बैठ जाएंगे रेल से कि मैंने जाना ही नहीं है, मुझे कुछ भी कर लो हिलेंगे भी नहीं, आप मार लो फिर भी नहीं हिलेंगे. राइट, तो वो जो फीलिंग है, जो थिंकिंग है, जो विलिंगनेस है कि नहीं करेंगे, राइट, ये डेड मैटर में नहीं होती है. ये जो कुछ करने की कि मैं ये करूंगा या मैं ये नहीं करूंगा ना, ये डेड मैटर में बिल्कुल भी नहीं होता है. ये सिर्फ और सिर्फ लिविंग एंटिटीज में होता है. राइट, तो कॉन्शियसनेस जो है ना, वही आपको ये विलिंगनेस देती है कि मैं ये करना है या ये नहीं करेंगे, चाहे जो भी हो जाए, मार भी दोगे तो भी नहीं करेंगे. राइट, सो that thing comes from this. Right, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये लाइट है, ये लाइट अगर दिख रही है आपको, राइट, कैसी दिख रही है? ठीक है, रेड लाइट दिख रही है, मतलब सो अगर रेड लाइट दिख रही है तो आप प्रोग्रामिंग कर सकते हो एक रोबोट की जो इस लाइट को देखेगा और बोलेगा कि दिस इज रेड लाइट. ओके, हम भी बोलेंगे रेड लाइट, तो बोलोगे रोबोट और हमारे में क्या अंतर है? लेकिन अगर अगर एक ओल्ड कपल है फॉर एग्जाम्पल, और वो यहीं पर ही सुबह सुबह रोज घूमने जाते थे अपनी यंग एज से, जवानी से, और अब एज ओल्ड हो गए हैं, तो जब वो ये रेड लाइट देखेंगे मॉर्निंग की, तो वो ये नहीं बोलेंगे रेड लाइट है, उनको अपनी सारी पुरानी बातें याद आ जाएंगी. राइट, कि हम यंग एज में ये बातें करते थे, ऐसे घूमते थे, ये होता था, वो होता था, ये सारी चीजें एक कंप्यूटर कभी भी नहीं सोच सकता है, एक रोबोट कभी भी नहीं सोच सकता है. आप उसको 10 साल 20 साल तक भी वहीं पर ही बोलोगे तो वो रेड लाइट ही बोलेगा. राइट, सो दिस थिंग, ये कहां से ये थिंकिंग आई? तो कॉन्शियसनेस अगर हम डिफाइन करेंगे ना, तो थिंकिंग, फीलिंग, विलिंग, इंटेंशनैलिटी, जो हमें, मुझे ये करना है, मेरी ये थिंकिंग है, मैं ऐसा करना चाहता हूँ, ऐसा नहीं करना चाहता हूँ, ये सब कॉन्शियसनेस होती है. और ये सिर्फ जीवित लोगों में होती है. हाँ, इट इज नॉट लिमिटेड टू ह्यूमंस, करेक्ट, एज आई सेड. राइट, कि मतलब आप देखो ना कि मतलब इवन, बाय द वे, आपने से कितनों को पता है कि प्लांट्स में लाइफ होती है? राइट, एक समय पे साइंटिस्ट बोलते थे प्लांट में लाइफ नहीं होती है. जगदीश चंद्र बोस ने कुछ 100 साल पहले प्रूव किया कि प्लांट में लाइफ होती है. ओके, हमारे शास्त्र हमेशा से बोलते थे कि प्लांट में लाइफ होती है, बाय द वे. राइट, और प्लांट्स को भी अगर आप नोटिस करोगे ना, तो कैसे प्रूव किया पता है किसी को, कि क्या एक्सपेरिमेंट करके प्रूव किया था जगदीश चंद्र बोस ने कि प्लांट में लाइफ होती है? तो उसने क्या किया था, एक अंधेरे कमरे में प्लांट को रख दिया और ना थोड़ी सी एक रोशनी कहीं से खोल दिया, और वो प्लांट जो है ना, वो उस रोशनी की तरफ मूव करना, बढ़ना शुरू कर दिया उसने. कुछ समय बाद उसने देखा तो वो प्लांट उस रोशनी की तरफ बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था. ठीक है, तो ये जो थिंकिंग है, ये कहाँ से आई प्लांट के पास? राइट, क्योंकि ये जड़ में नहीं होता, ये मैटर में नहीं होता है कि उसको लाइट के पास जाना है, इसलिए वो लाइट की तरफ जा रहा है वो प्लांट. ठीक है, तो ये जो सोच है कि मतलब यू नो, मुझे सर्वाइव करना है, मुझे उस डायरेक्शन में जाना है, वो सोच सिर्फ जीवित चीजों में होती है. एंड दैट्स हाउ वी प्रूव्ड कि प्लांट में लाइफ है. ठीक है, तो ये जो कॉन्शियसनेस है ना, ये अपने आप में प्रूव होता है कि सोल है, नहीं तो कॉन्शियसनेस होती ही नहीं है. जिनमें सोल नहीं होता उनमें कॉन्शियसनेस नहीं होती है. आप लैपटॉप को छोड़ दो अंधेरे कमरे में, वैसे का वैसा ही बैठा रहेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसे. राइट, सो द सेकंड थिंग इज कॉल्ड कॉन्शियसनेस. द थर्ड थिंग इज कॉल्ड नियर डेथ एक्सपीरियंस एंड आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस. किसी ने सुना है क्या एनडीई एंड ओबीई? किसी ने कभी सुना है? ओके, सो एनडीई क्या होता है, नियर डेथ एक्सपीरियंस क्या होता है, कि जैसे कि मान लीजिए आप बहुत डेथ के एकदम पास पहुंच जाओ,
किसी तरह से, मतलब मरने वाले हो या जस्ट मर गए और उसके बाद वापस आ गए, ओके, उसको बोलते हैं नियर डेथ एक्सपीरियंस। और ऐसे में ना जो लोग वापस आते हैं ना वो ऐसी ऐसी कहानियां सुनाते हैं ना कई बार कि लोग चौकन्ने हो जाते हैं, भौचक्के हो जाते हैं, आपको भरोसा नहीं होगा कि ऐसी ऐसी बातें बताएंगे वो। और ये सब डॉक्यूमेंटेड है और ये सारी दुनिया में डॉक्यूमेंटेड है, हजारों बुक्स लिखी हुई है इस टॉपिक पे, मतलब आप नेट पे सर्च करके देखो ये दो टर्म्स एनडीईंग डोबी, आपको बहुत सारी डॉक्यूमेंट्रीज मिलेंगी। मतलब हमारे को बताया नहीं जाता ये सब स्कूल के टेक्स्ट बुक में, बट ये सारी प्रूवन चीजें हैं। मतलब लोग ऐसी बातें बताते हैं कि वो अपनी बॉडी के ऊपर चले गए थे, बॉडी को देख रहे थे और फिर वहां से उनको कुछ एक लाइट में गए, फिर वापस आ गए, किसी कारण से उनको वापस भेज दिया गया और वो अपनी बॉडी में आ गए, कुछ ऐसी चीजें बताते हैं वो। मतलब चाहिए तो मैं आपको नेट पे कम से कम 10-20 डॉक्यूमेंट्रीज भेज सकता हूँ। और ओबीई होता है कि आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस, मतलब कुछ लोग ना कुछ प्रैक्टिस से, कुछ योगिक प्रैक्टिस से अपनी बॉडी के बाहर चले जाते हैं और ऐसा करते हैं लोग, ऐसा होता है, ओके, दिस इज ऑल्सो डॉक्यूमेंटेड, जहाँ पे लोगों ने जाके ना लोगों ने ऐसे एक्सपेरिमेंट किए हैं कि फॉर एग्जाम्पल ऊपर कहीं कुछ रख दिया किसी कहीं पर जाके, और फिर इन लोगों ने योग से वो वहां पर जाके उस चीज को देख के आए और फिर वापस आने के बाद बताया कि वहां पर वो चीज रखी है। ये चीजें काफी प्रूव हो चुकी हैं, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट हुए हैं। तो वो क्या चीज है जो बाहर जाती है और देख के आती है, ओके, और ये क्या चीज है जो नियर डेथ एक्सपीरियंस के बाद वापस आ जाती है, इट इटसेल्फ प्रूव्स, और ये कोई मतलब फ्लूक नहीं है। एज आई सेड कि दिस इज द नंबर कि ना 11-14% अमेरिकन्स जो है वो एक्चुअली उन्होंने ओबीई एक्सपीरियंस किया हुआ है, मतलब हेल्दी लोगों ने, दिस इज डॉक्यूमेंटेड, मतलब ये सब स्टैटिस्टिक्स हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ हवा में बातें कर रहे हैं हम, यू नो। जैसे कि ये डॉक्टर माइकल सोबोम बोलते हैं कि एनडीई जो है वो इतनी ज्यादा रिसर्च हो चुकी है कि हमारे पास पूरे के पूरे साइंटिफिक प्रूफ्स हैं कि नियर डेथ एक्सपीरियंस रियल है, लोग मर के वापस आ जाते हैं और उनके पास जो कहानियां होती है ना वो रियल है, प्रूवन है, ऐसा बोलते हैं, ओके, ये सारी डॉक्टर बिगलो बोलते हैं कि यू नो उन्होंने 30 years एक्सपीरियंस वो किया है और ये सारी बुक्स लिखी गई हैं बाय द वे इसी टॉपिक पे, आउट ऑफ बॉडी एक्सपीरियंस और नियर डेथ एक्सपीरियंस पे। एंड व्हाट इट शोज इज कि सोल इज अ रियल एंटिटी बाय द वे। एनीबडी हु डजंट अंडरस्टैंड हिंदी व्हाट आई वाज आई एम सेइंग डज नॉट मेक सेंस एट ऑल टू एनीवन, इट्स ओके राइट, हिंदी समझ रहा है ना सबको, ओके, किसी को नहीं समझ रहा तो मैं ट्रांसलेट वगैरह करने की कोशिश करूंगा। ऑलराइट, सो लास्ट but not the least, basically the next thing, the last thing is called reincarnation. This is another proof ki soul real hai. Ab reincarnation kya hota hai, kisi ko pata hai kya, kisi ne naam suna hai aisa, TV mein kabhi kabhi movies mein batate hain right ki punarjanm ho gaya aise, wo kaun si movie thi, om shanti om, aise bahut sari movies mein aisi cheeze aati hain right, to hame lagta hai ki kuch pata nahi hai hota hai nahi hota hai, but this is also scientifically proven. So this person jo dekh rahe ho aap, ye person jo hai, inka naam hai Ian Stevenson, ओके, ये यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्ट वर्जीनिया में प्रोफेसर थे, अभी थोड़ा रिटायर हो गए, साइकियाट्री के प्रोफेसर थे, और इन्होंने कुछ क्या किया, इन्होंने 3000 केसेस, जिसने भी क्लेम किया ना कि हमारा पुनर्जन्म हुआ है, काफी लोग क्लेम करते रहते हैं, कुछ लोग झूठ बोलते हैं, कुछ सच बोलते हैं, तो इन्होंने उन पर जाकर रिसर्च की 3000 केसेस पे, ओके, और उसमें से उन्होंने कुछ 50-60 केसेस ऐसे खोजे जो विदाउट डाउट रीइंकार्नेशन के थे। Now, he did lot of research. मतलब उन्होंने काफी तरह से प्रूव करने की कोशिश की कि ये सच है, ये गलत है, इस कारण से ये झूठ बोल रहे हैं वगैरह वगैरह, और उन्होंने ऐसे खोजे काफी केसेस जो कि बियॉन्ड डाउट रीइंकार्नेशन के केसेस हैं, ओके, और इन्होंने काफी बुक्स लिखी है, अगर आप इनके बारे में सर्च करोगे ना विकिपीडिया में या कहीं पर भी आपको मिल जाएगा, आयन स्टीवेंसन आप गूगल करके देख सकते हो, उन्होंने काफी बुक्स लिखी हुई है रीइंकार्नेशन पे, ओके, सो मेनी बुक्स व्हिच प्रूव्स कि रीइंकार्नेशन बियॉन्ड डाउट रियल है, ओके, फॉर एग्जाम्पल, और उन्होंने क्या क्या रिसर्च की, उन्होंने एक ये रिसर्च की, उन्होंने बोला कि जो फोबियाज होते हैं, फोबियाज किसी को पता है क्या, जैसे कभी कभी बच्चे होते हैं ना, किसी को लिफ्ट से डर लगता है, किसी को हाइट से डर लगता है, कुछ लोगों को पानी से डर लगता है, बचपन से ही डर लगता है राइट, तो उसको फोबियाज बोलते हैं, ऐसे फियर्स जो होते हैं, तो उनका कहना है कि जो फोबियाज है ना ये पिछली लाइफ से आते हैं। ही डिड रिसर्च और रिसर्च से उन्होंने प्रूव किया, उन्होंने बोला कुछ ऐसा कि जैसे कि अगर किसी की डेथ होती है पानी से डूब के, तो उसको वाटर का फोबिया होता है, या फिर किसी की डेथ अगर चाकू से होती है तो उसे शार्प चीजों से फोबिया होता है, कुछ लोगों को आपने देखा होगा कि बॉम्ब या किसी इस चीजों से भी फोबिया होता है, वैरायटी ऑफ फोबियास, एंड दिस इज व्हाट ही सेड कि मतलब यू नो शूटिंग से डेथ होती है, कुछ होता है सम सच थिंग्स, तो दैट रिजल्ट्स इन फोबिया, दिस इज व्हाट ही प्रूव्ड बाय द वे, मतलब उन्होंने प्रूव किया बेस्ड ऑन हिज रिसर्च, काफी इंटरेस्टिंग रिसर्च है, आप गूगल पे सर्च करोगे ना तो आपको बड़ी अमेजिंग बुक्स मिलेंगी इनकी, और उन्होंने काफी काफी डीप रिसर्च की और केसेस भी दिए हैं, ओके, so this is all beyond doubt. In fact the other thing he talked about is called twins. So unhone kya bola ki dekho do twins hote hain, I don't know aapne kitno ne twins dekhe hain, kabhi dekhe hain kya aapne aas pass,
ट्विंस आपने अगर नोटिस किया हो तो काफी ट्विंस जो होते हैं ना उनके नेचर्स बिल्कुल अलग होते हैं। एटलीस्ट मेरे स्कूल में थे दो ट्विंस, आई रिमेम्बर, एक उनमें से बहुत बदमाश था और एक बहुत ही पढ़ाकू था। ओके और ऐसे मैंने आई हैव सीन टू सच थिंग्स इन माय लाइफ जो कि बिल्कुल अलग थे, दो ट्विंस कंप्लीटली डिफरेंट, राइट। तो ये नेचर क्यों डिफरेंट होता है, क्योंकि अगर देखेंगे तो अपेरेंटली साइंटिफिकली सेम एग होता है, ओके, और वो सेम एग के दो पार्ट बन के ये दो ह्यूमंस पैदा हो जाते हैं, ह्यूमन बीइंग्स, राइट। तो वो क्यों इतने डिफरेंट होते हैं, सेम मदर के उससे आते हैं, सब कुछ सेम होता है, राइट, सडनली दे आर डिफरेंट, मतलब कंप्लीटली डिफरेंट। सो आइन स्टीवनसन प्रूव्ड कि वो दो डिफरेंट सोल होते हैं जो दो अलग अलग बॉडीज में चले जाते हैं। ओके, सो इवन दो अपेरेंटली वो केमिकली सेम होंगे बट उनका नेचर और सब कुछ बिल्कुल डिफरेंट होता है, राइट। सो दिस वॉज अनदर थिंग ही प्रूव्ड। ये बहुत इंटरेस्टिंग केस है बट हमारे पास टाइम इतना नहीं है तो आई विल फॉरवर्ड दिस वीडियो। ये एक बहुत ही प्रूवन केस है सोल सर्वाइवर का, कि मतलब यहाँ पर ना सेकेंड वर्ल्ड वॉर का एक पायलट था एंड ही डाइड, और एक बच्चा था बाद में कुछ समय बाद ना, उसका नाम जेम्स था और उसे बड़ा ही प्लेन्स का शौक था और वो हमेशा प्लेन के बारे में बताता था कि मुझे जापानीज बॉम्ब कर रहे हैं, मैं उनको मार रहा हूँ, ये वो ऐसी बातें करता था। तो उनके पेरेंट्स ने रिसर्च किया, दे वर लाइक क्रिश्चियंस, तो वो सोल पे बिलीव नहीं करते थे। उन्होंने काफी रिसर्च की, पता किया, तो उनको पता चला कि अरे एक एक्चुअली सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक पायलट था जिसको जापानीज ने बॉम्ब करके मार दिया था, और उन्होंने बियॉन्ड डाउट प्रूव किया इस, बिकॉज ये डॉक्यूमेंट्री है एक्चुअली, आई थिंक फॉक्स 8 न्यूज में आया था और डिस्कवरी चैनल में भी आया था और ये काफी जगह पे आ चुका है। सो इट्स अ वेरी प्रूवन थिंग विच शोज की दिस अ वेरी वंडरफुल केस, मतलब मैं वीडियो फॉरवर्ड करूंगा ग्रुप में, आप लोग देखना, सो विच विल प्रूव दैट द सोल इज रियल। एनीवेज आई विल नॉट गो टू दिस, एंड दिस वॉज अनदर केस दैट आयन स्टीवनसन ने स्टडी किया था। इनफैक्ट दिस इज अ वेरी वेरी अमेजिंग केस, इंडिया का केस है क्योंकि उन्होंने पूरे वर्ल्ड के केसेस स्टडी किए थे। दिस इज अ केस फ्रॉम इंडिया, पर्सन एक क्या शुक्ला गुप्ता करके एक लेडी थी, तो ये एक लड़की थी जिसका नाम मीनू था, ओके, कहीं तो भी रहती थी ये, भटपरा करके एक जगह है रतलाम में कहीं, वहां पर रहती थी। तो ये ना कुछ कुछ बोलती थी कि मेरी लड़की है, उसका कुछ तो नाम है, छोटी लड़की है, उसको बहुत एक डॉल को बहुत प्यार करती थी, कुछ कुछ बताती थी, कहानियां बताती थी कि मतलब मैं वहां रहती हूँ, मेरे हस्बैंड है, ये वो बोलती थी। तो उसके घर वालों को कुछ तो उसके पता किया, नाम पता किया, जगह का, उसके फादर शायद रेलवे में थे तो उन्होंने पता किया, तो पता चला कहीं तो है यहाँ से 100-150 किलोमीटर एक जगह है, तो वो गए वहां पर। और जब वो लोग गए ना तो देवर अमेज, मतलब हुआ क्या कि उन्होंने वहां पर वो उतरते साथ ही उस गांव में वो इनको लेके गई, इधर से घर है, इधर से गली है, सब जगह बता के लेके गई, मतलब ये आइन स्टीवनसन ने डॉक्यूमेंट किया हुआ है। और फिर वहां पर जो एक वॉल थी उसके सामने जाके रुक गई, उसने बोला यही पर ही तो गेट था, पता नहीं कहां गया गेट ऐसे, एंड शी गॉट कंफ्यूज्ड। और फिर उन्होंने पता किया तो पता चला कि कुछ साल पहले गेट था वहां पर और इन्होंने बंद करके वॉल बना दिया और अभी गेट पीछे से कर दिया। तो फिर उसको लेके गए अंदर और अंदर उसने सबको पहचान लिया, मतलब उसकी एक लड़की थी जिसकी बर्थ के समय उसकी डेथ हो गई थी इस लेडी की, ओके, और फिर उसने उस लड़की को पहचान लिया, अपने हस्बैंड को पहचान लिया, अपने हस्बैंड के भाइयों को पहचाना, मतलब देयर लाइक 100 things, कुछ अराउंड 100 चीजें जो उसने एक्यूरेटली बताई। उसने कुछ पैसे छुपा के एक संदूक में रखे थे, उसने वो संदूक में भी बताया कि इसमें पैसे हैं, ऑल दोस थिंग्स शी फिगर्ड आउट कम्प्लीटली परफेक्टली, मतलब बहुत अमेजिंग केस है ये आपको ये भी नेट पे मिल जाएगा। सो दिस वॉज अनदर केस जो कि पूरी तरह से प्रूव किया कि मतलब री इंकार्नेशन सच में होता है। क्योंकि अगर आप सोचोगे ना, आपने ज्योमेट्री अगर पढ़ी है तो सेट थ्योरी पढ़ी है क्या, एक दो सेट होते हैं ऐसे राउंड, उनके बीच में एक इंटरसेक्शन होता है, राइट। तो अगर ये मीनू अलग थी और ये शुक्ला अलग थी तो उनका इंटरसेक्शन क्या है, व्हाट वाज दैट इंटरसेक्शन, राइट। वो इंटरसेक्शन है सोल, राइट, वो जो आत्मा है ना वही इन दोनों के बीच में कॉमन चीज है, अदरवाइज इनके बीच में कुछ कॉमन है ही नहीं, राइट। आई होप यू अंडरस्टैंड, राइट। सो दीज आर द साइंटिफिक थिंग्स दैट वर प्रूवन एक्चुअली, and this is what scientists talk about, like you know काफी बड़े बड़े scientists, क्योंकि कोई बोलेगा scientists believe करते हैं क्या, so Benjamin Franklin बोलता है कि finding myself to exist in this world, I believe I shall in some shape or other always exist, वो बोलता है कि मतलब मैं क्योंकि अभी जिंदा हूँ ना, मुझे पक्का है कि मैं अगले लाइफ में किसी और एनिमल या किसी और तरह से मैं एग्जिस्ट करूंगा। जॉन एडम, सॉक्रेट्स बोलता है, यू नो बड़े बड़े साइंटिस्ट भी इस बात को मानते हैं और फिलोसफर भी इस बात को मानते हैं कि एक्चुअली सोल है। Okay. Does it make sense so far with me? Okay. Any questions, doubt? What do we do? We are how much late? I don't know. What is the right thing to do? So we have done just 1 hour, is it? I don't know. How do you guys feel? Should we talk 5 minutes more or we're done or question answer we do? Whatever you think. I, so. I, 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 I,
the soul also carries the members. Many will say in incarnation. Right? Mm. So this soul also carries memory. Yeah, that for that we'll have to wait for another half an hour. But I want to talk about कुछ और भी चीजें. मैंने बताया ना कि soul जो है वो अकेला नहीं है. कुछ और भी चीजें साथ में घूम रही है सोल के. ठीक है, आपने माइंड सुना है ना कभी, ब्रेन भी सुना है, इंटेलिजेंस भी सुना है, राइट? ये सब क्या होते हैं रियल में? ओके, मेरे अंडरस्टैंडिंग में आ रही है कि मतलब सही कि आपके हर्ट के रीजन में कहीं पे सोल है. हां, फुल फील है. राइट राइट, वो एक तरीके से आपका बैटरी है, मींस चार्ज फुल बॉडी. करेक्ट, तो आपके केमिकल जितने बिल्कुल जो भी रिएक्शन होता है, जो भी स्टार्टिंग होती है बेसिकली, तो आपका माइंड भी इज आल्सो फॉलोड है. बात करेंगे, मैंने बोला ना कि आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा. तो बेसिकली दैट इज वन ऑफ द टॉपिक. अभी हमने बात की साइंटिफिक प्रूफ की. द नेक्स्ट टॉपिक इज की लिविंग पर्सन और रोबोट में क्या डिफरेंस होता है. किसी ने बोला ना कि ग्रोथ क्या होती है, जो आपका पिछला क्वेश्चन था, उसका आंसर वहां पर है. और फिर नेक्स्ट थिंग इज अबाउट माइंड. ठीक है, माइंड के बारे में समझेंगे कि ये मेमोरी आती कहाँ पर है. ठीक है, कहाँ से मेमोरी आती है उस पर भी बात करेंगे. बट वी डोंट हैव लॉट ऑफ टाइम. एनी अदर क्वेश्चन? मतलब आप वेट करोगे तो नेक्स्ट वीक पक्का. वी आर नॉट सपोज टू नो बाय द वे. सो हियर इज द वे टू थिंक अबाउट इट. मतलब वन वे टू थिंक अबाउट इट इज कि अगर हम लोगों को मेमोरी हो ना, तो हमारा जीना मुश्किल हो जाएगा. अगर मुझे आपको, मैं आपको बता दूं कि आपकी लास्ट लाइफ में यू वर अ काउ और आपको काउ थे आप, और आपको मार दिया गया था, और आपके बच्चे देख रहे थे आपको, राइट? एंड दे वर क्राइंग. व्हाट डू यू थिंक, आप आज खाना खा पाओगे क्या, या सो पाओगे क्या, राइट? तो इट्स अ ब्लेसिंग कि हमें याद नहीं है. मतलब ये वर्ल्ड डिजाइन ही ऐसा है. देखिए सोल, मतलब अगर मैं स्क्रिप्चर्स की बात करूंगा ना, शास्त्रों से बात करूंगा, तो शास्त्र कहते हैं, इस टॉपिक के बियॉन्ड का टॉपिक है, बट बेसिकली शास्त्र कहते हैं कि आप सोल जो है वो इंजॉयमेंट खोज रहा है यहाँ पे. मैंने बताया ना कि मैटर को मैनिपुलेट क्यों कर रहे हैं हम, इंजॉय करने के लिए. हर बॉडी में जाके अलग अलग तरह से इंजॉयमेंट करने की कोशिश कर रहा है. तो अगर इंजॉयमेंट इज द पर्पस, अगर पर्पस इज इंजॉयमेंट, तो ये याद दिला के आपके साथ बुरा करेंगे, क्योंकि फिर आप इंजॉय नहीं कर पाओगे कभी भी. आप रोते रहोगे उन बच्चों के लिए, जैसे वो मीनू रो रही थी, राइट? अपने बच्चे के लिए, राइट? बट अभी कुछ को क्यों याद होता है? अगर किसी को भी याद नहीं होगा तो हम जैसे लोग इसको डिस्कस करके बिलीव नहीं करेंगे इस बात पे, राइट? नहीं तो लोग बोलेंगे क्या प्रूफ क्या है, राइट? तो मे बी बाय चांस कुछ लोगों को ऐसा दिया गया है. इट्स अ लक, यू कैन से व्हाटएवर, राइट? बट अदरवाइज इन जनरल डिजाइन नहीं है ऐसा कि आपको याद रहे. अदरवाइज आपके लिए हैंडल करना बहुत मुश्किल होगा. थिंक अबाउट इट, राइट? सो मेनी बैड थिंग्स कुड हैव हैपेंड. लाइक जब किसी की डेथ होती है, कितना कुछ होगा. आपके पास पैसे थे, आप उन पैसों के लिए रो रहे थे, और पैसों के सोचते सोचते मर गए, राइट? कुछ भी हो सकता है, वट एवर इट इज, राइट? बट मस्ट बी अ पेनफुल स्टोरी, सो इट्स बेटर वी डोंट रिमेम्बर इट. पैरेलल यूनिवर्स, मल्टीवर्स, इट्स रियल. I can prove it. Srimad Bhagavatam talks about it. Does it mean that a soul is split into two different? No, nothing of that sort. ऐसा कुछ नहीं है. पर वो बहुत ही लंच के टाइम बात करते हैं, ठीक है? लंबा टॉपिक है, इससे डेविएशन है. मैं आपको लंच पे समझाऊंगा वो, अगर चाहिए तो, ठीक है? But it's a different thing. सोल का कोई स्प्लिट नहीं हो रहा. सोल जो है वो वही है, ठीक है? That's a world of possibility, probability जो बोलते हैं ना, मतलब वो वाले लेवल पे आप बात कर रहे हो. बट मल्टीवर्स इज रियल. मल्टीवर्स इज नॉट अबाउट वो स्प्लिटिंग ऑफ प्रोबेबिलिटी. मल्टीवर्स स्क्रिप्चरल भी है, शास्त्र भी बताते हैं मल्टीपल यूनिवर्सेस के बारे में, ठीक है? बट आप जो वाले के बारे में बात कर रहे हो वो प्रोबेबिलिटी वाले वर्ड्स हैं. ओके, लंच पे बात करते हैं, ठीक है? डोंट कोरिलेट, मतलब नहीं है कोरिलेशन कोई, ठीक है? एनीवेज, सो और कोई क्वेश्चन, एनीथिंग, एनी ब्रेव वन जिसने अभी तक कुछ नहीं पूछा है? या डज इट मेक सेंस? होपफुली, और इज नॉट, ओके. आई जस्ट, I don't know what do you guys feel? Another 2 minutes for the next topic or no? Huh? Another 2 minutes? मजा आ रहा है? Okay. नहीं आ रहा है तो बता दीजिए. तो एक डेड और लिविंग पे किसी ने क्वेश्चन पूछा था कि डेड और लिविंग में क्या डिफरेंस होता है, राइट? तो क्योंकि
क्वेश्चन ये होता है कि मैन, अरे एक रोबोट भी तो है, एक अच्छा सा पावरफुल कंप्यूटर है, राइट? लोग बोलते हैं कि इट्स अ सोफिस्टिकेटेड कंप्यूटर, तो एक कंप्यूटर ही तो है, और क्या है इसके अलावा? सो उसके अलावा कुछ है भी नहीं ह्यूमन, राइट? अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो प्रूफ कैसे करेंगे? क्योंकि अगर हम देखें ना, तो एक दिस इज अनदर वे टू अंडरस्टैंड, ये साइंटिफिक नहीं है, पर आप इससे अंडरस्टैंड कर सकते हो कि सोल रियल है। कैसे? अगर एक ड्रामा चल रहा है और वो ड्रामा रिकॉर्ड भी हो रहा है कैमरे से, तो एक तरफ तो जजेस ड्रामा देख रहे हैं और एक तरफ ड्रामा को रिकॉर्ड कर रहे हैं, क्या डिफरेंस होता है, राइट? अब जैसे फॉर एग्जांपल ये ड्रामा चल रहा है, राइट? अभी क्या होगा कि जो जज होंगे ना, उनको गुस्सा आ रहा होगा, राइट? कुछ लोग खुश हो रहे होंगे, कुछ लोग रो रहे होंगे, कुछ हो रहा होगा, कैमरा चुपचाप रिकॉर्ड कर रहा होगा, कैमरे में कोई इमोशंस नहीं होंगे, राइट? तो ये जो इमोशंस है ना, ये कहां से आते हैं? ये इमोशंस डेड मैटर में नहीं होते हैं, दैट्स व्हाट वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट, राइट? सो ये सब कॉन्शियसनेस जो चीज है ना, वो कॉन्शियसनेस इज वेरी वेरी डिफरेंट। मतलब जैसे कि फॉर एग्जांपल रोबोट को आप, ऐसे रोबोट भी है, कहीं मैंने देखा था कि बालाजी की आरती कर रहा था रोबोट, मतलब यू नो ऐसे गोल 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 हाथ में दिया लेके कर रहा था। नाउ उसको देख के, अरे पीपल विल से, अरे देखो रोबोट्स भी एडवांस हो गए हैं, मतलब यू नो वो भी पूजा पाठ करने लगे हैं, थिंग्स लाइक दैट, राइट? बट अगर आपको पता होगा, अरे कुछ रोटरी मोटर्स हैं, कुछ ये सब लगा के गोल गोल घुमा रहे हैं, उनको वो फीलिंग्स नहीं है। जो एक ह्यूमन जब आरती करता है भगवान की, तो ही विल हैव सम फीलिंग्स, राइट? एक इमोशंस के साथ करता है, तो वो इमोशंस को आप रिप्लीकेट नहीं कर सकते, राइट? और वो एक लिविंग बींग में ही होता है, इट इज नॉट देयर इन द डेड मैटर, डेड में नहीं होता, मरे हुए लोगों में कुछ नहीं होता इसके अलावा, राइट? इस जैसी कोई चीजें नहीं होती है। सो एनीवेज, सो एक्सपीरियंस कोई भी नहीं है एक कैमरे में, राइट? इमोशंस भी कोई भी नहीं है, और ना तो कोई कॉन्शियसनेस है। जो मैंने बताया था कि कॉन्शियसनेस क्या होती है, थिंकिंग, फीलिंग, विलिंग और इंटेंशनैलिटी होती है, दैट इज नॉट, मतलब एट डेड मैटर में वो उसमें से कुछ भी नहीं होता, और इवन जज भी नहीं कर सकता एक डेड मैटर, राइट? एक लिविंग एंटिटी बोलेगी कि नहीं नहीं ये गंदी मूवी है, ये अच्छी मूवी है, बट कैमरे को कोई फर्क नहीं पड़ता, उसके लिए सब एक बराबर है, एक जैसा होता है, राइट? सो एनीवेज, ये श्रील प्रभुपाद है बेसिकली, इस्कॉन, आई नो किसी ने, किसी को पता हो तो, इस्कॉन जो एक ऑर्गेनाइजेशन है उसके फाउंडर हैं, राइट? तो उनसे किसी ने एक क्वेश्चन पूछा था, ही सेड स्वामी जी, मतलब ये जो है ह्यूमन जो है एक कार की तरह तो है, एक कॉम्प्लेक्स मशीन है, राइट? उसके अलावा कुछ नहीं है, आप लोग इतनी सारी बातें क्यों करते हो स्पिरिचुअलिटी के बारे में, राइट? जस्ट कॉम्प्लेक्स मशीन है। तो श्रील प्रभुपाद सेड कि सी, क्या आपकी कार कंप्यूटर बड़ा होता है, बात कर रहे थे, राइट? क्या वो मेल और फीमेल, मेल कार और फीमेल कार मिलके एक बेबी कार यू नो बना सकता है क्या, राइट? या फिर ऐसी सारी चीजें जो है ना, ही सेड कि सिक्स शास्त्र कहते हैं कि 6 डिफरेंट चीजें एक लिविंग बॉडी करती है, जो कि डेड बॉडी कभी भी नहीं करती है। ओके, सो ही एक्सप्लेन दैट, यू नो, सो व्हाट वेयर दैट, वो हम बात करते हैं, बट बेसिकली यू कैन इमेजिन, राइट? एज आई सेड कि दो लैपटॉप मेट करके एक पाम टॉप नहीं पैदा करते, राइट? या दो बजाज के स्कूटर से एक छोटा स्कूटी नहीं पैदा होता है, करेक्ट? सो ऐसा सिर्फ लिविंग एंटिटीज के साथ होता है, मतलब हमें आश्चर्य नहीं होता इस बारे में, आश्चर्य करना चाहिए कि मतलब यू नो कुछ तो अलग है जो हम नहीं बना पाते कितना भी करने, राइट? सो ये सारे डिफरेंस है बेसिकली, द डिफरेंस इज वन ऑफ देम इसकी, ये 6 चीजें हैं, बर्थ, ग्रोथ, मेंटेनेंस, आई प्रोडक्ट्स, ड्विंडलिंग एंड डेथ। ये जो 6 चीजें हैं ना, कि मतलब हम पैदा होता है, ओके, कोई भी लिविंग एंटिटी ना पैदा होती है, ठीक है, कोई भी लिविंग एंटिटी बड़ी होती है, और उसको ना मेंटेनेंस, बेसिकली क्या बोलना चाहिए कि उसको मेंटेनेंस लगता है, बॉडी को मेंटेन करना पड़ता है, राइट? और उसके कुछ बाई प्रोडक्ट्स होते हैं, राइट? राइट, स्वेट, ये वो कुछ कुछ निकलता है उससे, एक लिविंग एंटिटी से, बाई लिवर, राइट? और ड्विंडल मतलब कि वो बूढ़ा भी होता है और उसकी डेथ भी होती है, और ये 6 चीजें जो है ना, ये किसी डेड मैटर में कभी भी नहीं होती है। आप मतलब सोच के देखो, थिंक अबाउट इट, राइट? किसी भी डेड मैटर में ये 6 में से एक भी चीज नहीं होती है, और ये प्रूफ होता है कि सोल है एक्चुअल, ओके, सोल इज रियल, दिस प्रूव्स, ओके। ये सारी चीजें हर एक में होती है, चाहे वो प्लांट हो, चाहे वो एनिमल हो, चाहे वो कुछ भी हो। या आपने जैसे एक साइकिल पे बैठ गए, ठीक है, आप कार में बैठ गए, ट्रक में बैठ गए, बस में बैठ गए, राइट? बट आप बस नहीं हो, राइट? आप इस बॉडी में बैठे हुए हो, लेकिन आप बॉडी नहीं हो, ठीक है? आप अभी यहां से जाके कहीं और बैठ जाओगे, हो सकता है,
सो भगवत गीता एक्सप्लेन्स इट मोर लाइक दिस कि जैसे क्लोथ्स, वो कृष्णा गिव्स एग्जांपल कि जैसे क्लोथ्स होता है ना, अभी आपके क्लोथ्स पुराने हो गए, जैसे आपकी बॉडी ओल्ड हो गई है, तो आप उठा के अपनी बॉडी चेंज कर लेते हो, दैट इज इट. मतलब क्योंकि मेरे को एंजॉय करना है ना, तो एंजॉय करने के लिए ओल्ड बॉडी में एंजॉयमेंट पॉसिबल नहीं है यहाँ, तो चलो मैं नई बॉडी में जाता हूँ, ऐसे सोच के सोल उधर चला जाता है. ठीक है, तो वो ऐसा बोलते हैं. तो ऐसा ही रियलिटी है कि सोल इज द ड्राइवर. मतलब जैसे मैंने शुरू में बताया था ना पहली स्लाइड में, कि जैसे कार का जो ड्राइवर होता है, वैसे ही सोल इस बॉडी का ड्राइवर है. When we say a plant is another living being, it should have a capacity to become another human. Because plant or should the soul is within the plant. Soul. So, but as a another person, I cannot do that. But somebody has to do that. नहीं, soul खुद करता है. Soul खुद करता है. Yeah. Yes. उसका कैसे करता है उस बारे में हम बात करेंगे. Actually हम next time उस बारे में बात कर सकते हैं कि reincarnation में क्या होता है. जब जैसे आपकी death होती है ना, तो क्या होता है, वो बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है कि आखिर डेथ में किस बेसिस पे मुझे अवार्ड होती है बॉडी. राइट, व्हाट डिसाइड्स कि मुझे ये बॉडी मिलेगी अगली बार, आई विल गेट अ ह्यूमन बॉडी और अ काउ बॉडी और अ एंट बॉडी और व्हाटएवर, व्हाट डिसाइड्स एग्जैक्टली व्हाटएवर. या कुछ तो मैकेनिज्म है जिसके कारण आप ये डिसाइड करते हो, उस बारे में हम नेक्स्ट टाइम पे बात कर सकते हैं. बिकॉज आई थिंक आई डोंट नो हाउ यू फील, हम नेक्स्ट टॉपिक लंबा हो जाएगा. राइट, सो वी कैन कंक्लूड right now, but yeah, questions are open. Like you know, right now you can ask. Lunch के time भी पूछ सकते हो, group में भी पूछ सकते हो आप, but interactive रखते हैं. अगर आप question पूछोगे तो answer करना possible होगा. Otherwise आपको मन में अगर कुछ लगेगा ना कि नहीं नहीं it's okay, मतलब you know मजा नहीं आ रहा, तो फिर it's difficult, right? So anyways, अगर कोई और भी thought है ना, किसी को लगता है कि नहीं नहीं ये सब जो बकवास है, ऐसा नहीं होता, soul तो कुछ और होता है, मतलब मेरा soul नहीं होता है, मैं soul और मेरी body ऐसा होता है, right? Okay. So, does it make sense? All right, yeah, that's it. I have, if any questions, let me know. Okay, so next time hum kya kya baatein karenge? Next time hum is baare mein baat karte hain, ki hum baat karenge ki actual mein reincarnation, jab actually death hoti hai, to death ke samay kya hota hai? Theek hai? Death ke samay humari body jo change hoti hai, kis basis pe hoti hai? Aur hume kya feel hota hai? Okay, aur usse bhi pehle hum is baare mein baat karenge ki mind kya hota hai? Intelligence kya hota hai? ओके और ब्रेन क्या है, राइट, अहंकार क्या है, इस तरह की बातें हमने सुने हैं, राइट, इस तरह के शब्द सुने हैं, ये सब क्या होते हैं एक्चुअल में, कैसे दिखते हैं. ठीक है, क्योंकि इनको आप ऑपरेशन करके निकाल नहीं सकते हो, कहीं पर माइंड ये था, ये वाला माइंड गोल्ड कलर का माइंड था, राइट, ऐसा कुछ होता नहीं है. तो क्या होता है वो, बिकॉज वी हैव हर्ड सो मेनी टाइम्स, सो वी टॉक अबाउट माइंड इंटेलिजेंस और थिंग्स लाइक दैट. और हम बात करेंगे डेथ पे क्या होता है, और हम ये भी समझने की कोशिश करेंगे कि अगर हमें ये सोल के बारे में पता है तो क्या डिफरेंस आता है, मतलब पॉजिटिविटी क्या है इसमें, इस पूरे नॉलेज में क्या पॉजिटिविटी है, राइट. सो एज आई सेड, ये पूरा जो सेशंस है ना, ये एक्चुअली 8 to 9 सेशंस है, सीरीज ऑफ सेशन है, जिसमें हम पहला जो सेशन पे बात कर रहे हैं ये सोल के बारे में है. इसके बाद हम और भी कई इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल गॉड, राइट, गॉड क्या रियल है, उस बारे में बात करेंगे. हम ये भी बात करेंगे कि स्क्रिप्चर्स क्या होते हैं, राइट, स्क्रिप्चर्स की क्या वैल्यू है, मतलब क्या सच है ये सारे शास्त्र, अगर शास्त्र सच है तो डार्विन की थ्योरी का क्या, राइट, अगर शास्त्र सच है तो बिग बैंग का क्या, राइट, क्योंकि उसके हिसाब से तो हम मंकी से आ रहे हैं. सो वी विल टॉक अबाउट दैट आल्सो. और भी हम बातें करेंगे कि योगा क्या होता है, ओके, योगा कितने टाइप के योगा होते हैं और कौन सा योगा सही है गलत है, किस तरह से योगा होता क्या है, राइट, उस बारे में भी बात करेंगे. हम इस बारे में भी बात करेंगे कि अगर भगवान एक है तो फिर इतने सारे रिलीजन्स की क्या जरूरत है, राइट, क्योंकि क्यों कंफ्यूज करने के लिए इतने रिलीजन्स बनाए गए, राइट. सो और भी इस तरह के इंटरेस्टिंग टॉपिक्स हैं जिन पे हम धीरे धीरे बात करेंगे as long as you keep coming. Yeah. There are some questions which are always going in my mind. Yeah. I mean, it's not like something which is not stopping me today. Purpose kya hai? What exactly? Working, doing happy work, doing the family. Yeah. But at the end of the day, what is that you want? Everyone is playing, play. Right. Volleyball dekh rahe, achha play. Yeah. So, what exactly is the purpose of is it good. Possible to understand? Yes, it is possible. So basically, it's a good question. And in fact, इस question से ही हमारे को शुरू करना चाहिए था. हाँ, question इनका ये है कि purpose क्या है ये सारी चीजों का, क्यों है ये सब कुछ, क्यों कर रहे हैं हम ये सब कुछ, क्या हो रहा है, क्यों कर रहे हैं, राइट, क्या चल रहा है.
राइट, इट्स अ गुड क्वेश्चन, राइट, किसी को लगता है कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राइट, हमें क्यों लगता है ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, बाय द वे, मतलब किसी ने सोचा है क्यों, क्यों, क्योंकि आप देखो एक एक कैट को नहीं लगता कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राइट, एक ट्री को भी नहीं लगता कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक कैट को आप खाना दे दो, दैट्स इट, राइट, एक डॉग को मेटिंग करने को मिल जाए, ही इज ओके, कुछ लोगों को पोलर बियर को सोने को मिल जाए, दे आर ओके, राइट, उनमें से कोई क्वेश्चन नहीं पूछता कभी, है ना, कभी देखा है किसी को कि मतलब हम गंगा में जा रहे हैं, मतलब ऐसे उसके लिए ऐसे कभी किसी को देखा नहीं होगा किसी एलिफेंट को जाते हुए, राइट, मतलब क्यों हम ये सब कुछ, स्पिरिचुअलिटी की जरूरत ही क्या है, राइट, तो एक एक शास्त्र है महाभारत नाम का, राइट, पता होगा आपको, तो उसमें एक श्लोक आता है, वो श्लोक कुछ ऐसा है, आहार निद्रा भय मैथुनम च सामान्यमेतत् पशुभिर्नराणाम्, बेसिकली क्या बोलता है कि आहार निद्रा भय मैथुन, यानी कि यू नो कि ईटिंग स्लीपिंग मेटिंग, मेटिंग मतलब इंजॉयमेंट जैसी चीजें, एंड डिफेंडिंग मतलब यू नो कि आहार निद्रा भय और मैथुन, ये चार चीजें है ना जो ह्यूमंस और एनिमल्स में सेम है, हम लोग भी वही करते हैं एक्चुअली, आप देखोगे नॉर्मली हम क्या यही सब करते हैं, राइट, कि मतलब यू नो अच्छा सोने को मिल जाए, अच्छा खाने को मिल जाए, बड़ा घर हो, बड़ी कार हो, थिंग्स लाइक दैट, ह्यूमंस और एनिमल्स में कोई डिफरेंट नहीं है, राइट, बट ह्यूमंस और एनिमल्स में एक ही चीज डिफरेंट है जो क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं, ओके, डिफरेंट क्या है कि धर्मो ही तेषाम अधिको विशेषो धर्मेण हीना पशु भी नराना, तो मतलब ये कि जो इंक्वायरी है, जो हायर ट्रूथ के क्वेश्चंस है, ये क्वेश्चंस सिर्फ ह्यूमन पूछ सकता है, ओके, सिर्फ उनके लिए मैटर करता है और किसी के लिए मैटर नहीं करता, कि राइट, व्हाट इज द पर्पस, व्हाट एम आई डूइंग, क्या करना है, एम क्या है, क्यों ऐसा, राइट, ये क्वेश्चंस पूछ, राइट, इट इज इंपॉर्टेंट, राइट, आई एम जस्ट टेकिंग यू एज अ स्पेसिमेन टू पॉइंट आउट दिस, और बाय द वे, या सो बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीजें हैं हमारे शास्त्र, जो हम लोगों को लगता है ना कि बकवास है कुछ, तो ऐसी चीजें, बट एक्चुअली हमारे शास्त्र बहुत मेथोडिकल है, पता है, जैसे क्वेश्चन आंसर पे ही बेस्ड है, ओके, बहुत ही ज्यादा, जैसे कि एक शास्त्र है जिसका नाम है वेदांत सूत्र, किसी ने सुना है क्या, नाम नहीं सुना है, ओके, सो वेदव्यास ने लिखी थी ये बुक, इट्स अ वेरी क्रिप्टिक बुक, मतलब क्रिप्टिक मतलब उसमें बड़े बड़े श्लोक नहीं है, एक एक लाइन है बस, ओके, और बहुत मुश्किल है समझना, उसकी पहली लाइन कुछ ऐसी है, अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, इतनी ही लाइन है बस, अथातो ब्रह्म जिज्ञासा का मतलब होता है, अतः का मतलब होता है देयरफॉर, अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, यानी देयरफॉर लेट्स इंक्वायर, उसका मीनिंग बस इतना है कि अब हम क्वेश्चन पूछें, ऐसा बोलता है वो, ओके, इसका क्या मतलब है, देयरफॉर, कभी सुना है कि कोई बुक देयरफॉर से शुरू होगी, क्यों, मतलब यू नो, तो देयरफॉर क्यों, राइट, व्हाट इज बिफोर दैट, तो उनका कहने का मतलब ये कि क्योंकि आप ये बुक पढ़ रहे हो, बिकॉज यू आर रीडिंग दिस बुक, देयरफॉर लेट्स इंक्वायर, क्योंकि आप ह्यूमन हो, राइट, यू आर एबल टू रीड दिस, तो हम लोग, मैं इसलिए बोल रहा हूँ बार बार कि हमारा जो रिलीजन है ना वो इंक्वायरी पे बेस्ड है, मतलब बहुत डम रिलीजन नहीं है, वी शुड फर्स्ट अंडरस्टैंड दैट, ठीक है, हम जो साइंटिफिकली बात कर रहे हैं ना वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमें इंक्वायर करना चाहिए, हम लोग अपने लाइफ में इतने बिजी हो गए हैं ना कि हमने ये क्वेश्चन पूछने छोड़ दिए हैं, व्हाट इज द पर्पस ऑफ लाइफ, राइट, राइट, सो द पर्पस ऑफ लाइफ इज देयर, बाय द वे, आई मीन ऑल दैट असाइड, राइट, सो द पर्पस ऑफ लाइफ इज डेफिनेटली देयर, आई मीन द पर्पस ऑफ लाइफ इज ऑल्सो गिवन इन दिस बुक, ओके, इट्स अ लॉन्गर डिस्कशन, बट यू नॉट बी एबल टू अप्रिशिएट इट राइट नाउ, बट बेसिकली एज आई सेड कि सोल का एम है एंजॉयमेंट, राइट, और पर्पस ऑफ द होल थिंग इज ऑल्सो एंजॉयमेंट, इट सेज अथातो ब्रह्म जिज्ञासा, यू नो इट सेज आनंद में हो भ्यासा, उसका मतलब होता है कि सब कुछ आनंद के लिए ही कर रहे हो, चाहे यहाँ पर जाए कहीं पर भी, ओके, बट कैसा आनंद, और हमको आनंद मिल नहीं रहा है, प्रॉब्लम ये है, हम लोग यहाँ पे स्ट्रगल कर रहे हैं रियली, मतलब हम लोग बहुत पैसे इकट्ठे कर लिए, बहुत सारी कारें इकट्ठी कर ली, शादी हो गई, बंगले हो गए, सब कुछ हो गया, बैंक बैलेंस में भी करोड़ों रुपए हो गए, लेकिन किसी को भी आनंद नहीं आ रहा है, राइट, सो बुक बोलती है कि हाँ इसका पर्पस आनंद है एक्चुअली, बट वो आनंद कैसे, वो नहीं पता आपको, उसके बारे में भी बोलती है वो, राइट, बट द पॉइंट इज कि यस वी डोंट नो कि मतलब प्लेजर कैसे मिलता है, प्लेजर का तरीका क्या है, वो बस हम भूल गए, बट हम प्लेजर सीकिंग है एज अ सोल, सोल का नेचर होता है प्लेजर सीकिंग, उसको आनंद चाहिए होता है, और उसको पता नहीं कि वो आनंद मिलेगा कहाँ से, ठीक है, इसलिए वो अलग अलग बॉडी में अलग अलग जगह पर इंजॉय करने की कोशिश कर रहा होता है, कभी इस बॉडी में कभी उस बॉडी में, लेकिन उसे कहीं भी इंजॉयमेंट नहीं मिलता, कभी सोचता है कि कुत्ते की तरह एंजॉय करूं, कभी सोचता है काऊ की तरह एंजॉय करूं, कभी सोचता है एंट की तरह एंजॉय करूं, बट इट्स नॉट एबल टू गेट दैट प्लेजर, सॉरी, इट एंड्स व्हेन वी इंक्वायर, ओके, दैट्स व्हाई द बुक सेज नाउ देयरफॉर लेट्स इंक्वायर, नाउ यू आर एबल टू रीड इट ना, अब इंक्वायरी करो,
बिकॉज शास्त्र बोलते हैं, ये वेदांत सूत्र में एक और श्लोक भी आता है जो बोलता है कि नो लिबरेशन विदाउट बुक, ओके, बुक के बिना कोई लिबरेशन पॉसिबल नहीं है। मतलब आपको शास्त्र समझने होंगे, आपको बेसिकली मेथोडिकली क्वेश्चन पूछ के आंसर्स आर देयर, हमारे स्क्रिप्चर्स जो है ना उनमें सारे आंसर्स हैं, ठीक है, यहाँ से निकलने का भी आंसर है, लेकिन वो समझना पड़ेगा हम किस डायरेक्शन में अलाइन करें आनंद के लिए, वो आंसर भी है पर आपको वो क्वेश्चन पूछना पड़ेगा। तो इसीलिए आपने सुना होगा ना कि ह्यूमन बर्थ इज रेयर, राइट? तो अगर आपको ये रेयर बर्थ मिली है ना तो वी शुड आस्क क्वेश्चन, वी शुड आस्क द राइट क्वेश्चंस एंड देन अप्लाई देम, ओके, सो दैट वी कैन रियली ट्यून अवर सेल्फ टू गेट प्लेजर। मतलब आनंद कहाँ है उस डायरेक्शन में हम मूव कर सके, जैसे मैंने बताया ना प्लांट कैसे लाइट की तरफ मूव कर गया था, वैसे ही हम आनंद की तरफ मूव कर सके। जो आपने श्लोक सुना होगा ना, तमसो मां ज्योतिर्गमय, राइट, अंधकार से प्रकाश की तरफ चलो, मृत्यु और मां अमृतम गमय, राइट? तो इस संसार में सब मृत्यु ही होती है सबकी, राइट? तो अमृत मतलब यू नो कि कैसे अमरता कैसे मिले, राइट? तो वही वो कहता है, दैट इज द प्रेयर, कि मतलब मृत्यु की से अमृत की तरफ जाओ, तो कैसे जाए, तो दैट क्वेश्चन शुड बी आस्क्ड, राइट? इट्स अ राइट क्वेश्चन। इनफैक्ट एज पार्ट ऑफ दिस सेशन, अगर आप थोड़ा रुकोगे 8-9 हफ्ते मेरे साथ, तो आई विल गिव यू द आंसर, मतलब डोंट वरी अबाउट इट, मतलब इन दिस विद दिस पीपीटीज एंड स्लाइड्स, मतलब बिना संस्कृत के श्लोकों में गए, संस्कृत के श्लोक में भी जाएंगे बट उसको मीनिंग के साथ समझेंगे, ना कि जस्ट चलो रिसाइट करते हैं फटाफट, ऐसा वाला नहीं, राइट? जैसे लोग होते हैं ना बच्चे याद करते हैं 50-60 श्लोक याद कर लेते हैं, वैसे नहीं, राइट? बट हम उसका मीनिंग भी समझेंगे, ठीक है? सो या डज इट मेक सेंस, एनीथिंग एल्स? होपफुली इट मेक सेंस, राइट? मतलब काफी हैवी हो गया होगा, बहुत लेट भी हो गया, ऐसा कुछ हो रहा हो तो बताइए। एनी फीडबैक फ्रॉम एनीवन, प्लीज पोस्ट इट इन द व्हाट्सएप आल्सो। ऑलराइट, थैंक यू, थैंक यू, हरे कृष्ण। Sorry, next we'll have lunch. Yeah, next will be lunch. Hold on, I think kids ne already lunch ya to kar liya hai ya kar rahe honge, kar liye, okay, to kids ne lunch kar liya hai, wo upar hai and they are having fun, unki photos bhi kahin par koi dal raha hai, and we'll have lunch now, right? Yeah, anybody will not find this street. Thank you.